Hi everyone, this is Vivek. In this particular video, we will talk about everything there is to talk about ACM-ICPC, the quote-unquote Olympiads of programming. Now let's start with what is ACM-ICPC. It's a competition that happens globally and there is a big craze to participate in it even in India, right? There are teams from every college that prepare every year to participate in this and there is a big credibility for the ranks that you get in this competition. Now you might ask me, Vivek, what are we going to talk about in this particular video? So this particular video is kind of a recording of a live bootcamp that happened wherein me and Jaskaran have talked about everything there exists, like eligibility, what to prepare, how to prepare, what are the resources, what are some secret resources we used, what are the different materials that you can find on internet, how to balance team, how to create teams and things like this. We have structured it in first beginner friendly, then intermediate coders, then advanced coders, so that everybody has something to learn from this particular video. Now watch this video till the end and share it with somebody who you think you'd partner in team so that you guys can prepare together. See you in the video directly. So hi everyone, this is an official welcome now. So let me kind of start with introducing myself and then I think Jaskaran can also go ahead next and then we can start talking about ICPC and stuff, right? So how many of you already know me? Quick plus one. I'll just go ahead and introduce even though many of you might not. Okay, a lot of you know. So my name is Vivek. I have been given ICPC, I have qualified to ICPC World Finals in 2020, the COVID year basically. And post that I have been teaching many like college students in India at least for ICPC and have been in this realm for a long time. Like I have practiced CP in my college years for more than three and a half years. And then post colleges I've been teaching mostly. And have worked as a software engineer at Google as of now. And these are basic things that I have done. Like in competitive programming wise, I have been to a fairly good stage, like 7-star on CodeChef, like master in CodeForces. So these have been accomplishments that would like kind of cater to all of you. Apart from that, a lot of YouTube content. I don't know how many of you have seen my YouTube content. I do create some competitive programming content on YouTube, which is targeted toward intermediate and advanced folks. I think most of you who are over here who are giving it for the next second, third time would actually enjoy those content. So that's the quick introduction. Jaskaran, you can go next, I guess. So hello everyone, I'm Jaskaran Singh. I'm currently in the final year in IIT Indore. I'm also an ICPC World Finalist. I would be going this year to Egypt for the finals. And I have a great background of competitive programming. I'm a master at CodeForces. And I also have a startup named Senior. You can check it out. We have a website and we also create a lot of content, not as much like Vivek, but you can check out our website and you can check out our YouTube channel. And we also create stuff on competitive programming and how to get placed into companies and stuff. And I'm going to work at Google next year. I'm currently placed and I have interned at Google also. So that's all from my side. I think like we have both the favors. So I have been somebody who like would have qualified 3 years ago. I have given the World Finals. For me, the World Finals got delayed a year because of COVID. But like given World Finals 2 years ago. And then Jaskaran is like very recent experiences, how's things going now. And like his experience would be like very recent in terms of how the contests are being conducted, what type of patterns you are seeing and stuff like that, right? So we'll see both the variety. Okay, so I think with that, let's just start with some questions and all that you guys had posted on the queries. And then like we'll open up the forum and let you guys ask any questions that you might have beyond it. Because what we have done is we have grouped these questions in major classes, like a lot of repetitive questions were there, right? Achha, team picking kaise karna hai? What is the, like how, like we need some guidance on what to do, what resources to follow and stuff like that. So there are like standard questions that we saw. So we thought, let's like curate some of them. Jo, I know everybody, almost all of you would have queries on. Let's kind of add some pointers from our side itself directly on it. And then we can go to any other question that you might feel, this was unanswered or this is something I'd love to ask and all. You can throw in on the chat and we'll take that up. ठीक है मतलब जो भी तुम्हें और लग रहा है ये पूछना है फील फ्री टू ड्रॉप दैट देम इन द चैट आई मीन यू कैन कीप आस्किंग एज वी टॉक एज वेल बट आई थिंक मोस्ट ऑफ द थिंग्स मेनी ऑफ द मेजर क्वेश्चंस माइट गेट आंसर्ड एज वी काइंड ऑफ गो थ्रू द लिस्ट फर्स्ट एंड देन वी विल
open up the forum and take any more questions as well. Sounds good to everyone. Does this work for all of you? Quick plus one, I think usual way, high interactive classes. चलो ठीक है, ग्रेट. चलो, तो सो जसकरन मे बी यू कैन स्टार्ट विद. सो फर्स्ट वी कैन स्टार्ट विद नोइंग हाउ टू रजिस्टर फॉर आईसीपीसी, लाइक व्हाट इज द प्रोसेस फॉर रजिस्ट्रेशन. दैट इज द मेजर क्वेश्चन दैट पीपल आस्क. सो फर्स्ट ऑफ ऑल, योर कॉलेज शुड बी रजिस्टर्ड ऑन द आईसीपीसी साइट. देयर इज आईसीपीसी डॉट ग्लोबल साइट, एंड योर कॉलेज मस्ट बी रजिस्टर्ड देयर. इफ इवन इफ योर कॉलेज इजंट रजिस्टर्ड, लाइक सम ऑफ वन ऑफ योर प्रोफेसर वुड बी द कोच फॉर योर टीम्स, एंड he is going to create an account on ICPC Global, and he is going to register your college at that site if it is not registered currently. And when it is done, the coach can add your ICPC team on the website. So the how it works is if you have a club in your programming club in your college, or even if you don't have, you just have to mail some professor about the team details. Like mostly there is some responsible guy from your batch only, fourth year senior or third year senior. He takes the responsibility of registering people. So he takes the data and gives it to your professor, whoever is the coach, and he adds your teams according to the region. So if your college hasn't yet participated or doesn't know much about the ICPC, one of the person should take the responsibility of taking care of all this. That's what I would suggest. And yeah, this is how the registration is done. And currently, it is open for the three regions in India, Chennai, Kanpur, and Amritapuri. The last date for Chennai and Kanpur is 1 November, and for Amritapuri is 21 to register. So you can check out the websites. There are separate websites for each of them. So yeah, Right. you So can just register it maybe you and can, so I'll just quickly show them the ICPC global site. So this is the like global site where you will get like where you'll have to register. So you have to create coach account. Like in my college, what used to happen was there was one prof who used to share his coach account and same for me. khud se register kar lo, right? And register your team yourself and then do it. But for you, I think that was better कि एक स्टूडेंट कर रहा है, सबके पास नहीं हो, आई थिंक दैट इज लिटिल बेटर. नहीं तो फिर कोई किसी को अनरजिस्टर भी कर सकता है मे बी, बट कोई करता नहीं दैट इज ऐसे. वन थिंग यस कि हाँ, जो टीम अच्छी है उसको निकाल दो. नहीं ये तो नहीं करता है कोई, बट देन अगेन मतलब वही है कि यू विल नीड वन कोच, मतलब एक प्रोफेसर रजिस्टर होना चाहिए. एंड समटाइम्स इट टेक्स अ लिटिल टाइम टू गेट एक्सेप्टेड, मतलब कुछ नहीं, एक दो दिन का काम होता है वैसे तो वो, बट प्रोफेसर अगर डिले कर रहे हैं, मेल नहीं कर रहे, तो फिर वो प्रॉब्लम करता है कभी कभी. तो मोस्ट प्रोबेबली आई हैव सीन मेनी कॉलेजेस हैविंग एटलीस्ट वन प्रोफेसर जिसने किसी प्रीवियस टीम को रजिस्टर पिछले साल भेजा होगा. पता करो तुम्हारे कॉलेज में पिछले टीम साल किसने किस टीम ने पार्टिसिपेट करी है, एंड आस्क देम कि विच प्रोफेसर डिड यू गेट योर गॉट योर सेल्फ रजिस्टर्ड विथ. वही प्रोफेसर के पास जाओ क्योंकि उसको एक्सपीरियंस है, वो कर लेगा. नए प्रोफेसर को बोलोगे वो बोलेगा यार बाद में करते हैं, ये वो बहुत रहता है. तो इट्स बेटर टू गो विथ एन ओल्ड प्रोफेसर. आई डोंट थिंक इन इंडिया एटलीस्ट देर इज अ बिग रोल दैट लाइक प्रोफेसर एज सच प्लेज. आई मीन आइडियली इन रशियन कंट्रीज दे आर द कोच ऑफ द टीम, बट in India at least I have not seen that kind of a role being played by professors. Some colleges there might be this scenario, I'm not sure about every, but at least for mine it's like a register kar lo, tum log dekh lo uske baad. So like go ahead and ask your college professor. And Jaskaran, do you have a link where like all the three, I think the Amritapuri site kind of gives that Yeah, links I and stuff. must have Yeah, so maybe you can sent share it. that link, that would be a little better. Yeah, sure. I'll check it out. So that will give you the dates and stuff. सबको पता है ना तीनों, तुम लोग आई थिंक एनीबडी हु इज पार्टिसिपेटिंग वुड बी अवेयर अबाउट दैट कि कहाँ कहाँ लिंक्स है, वो लोग सब ढूंढ ही लेते हैं. सबने सबके पास लिंक है ना, या तुम लोग से कोई डाल दोगे फट से एक ही चीज़. एक बार मुझे रीजन पे जाके सारे लिंक हाँ कॉपी पेस्ट करने ठीक है, पड़ेंगे एक काम करेंगे, उसके वी विल बाद डालूंगा. ऐड द लिंक्स टू द स्लैक ग्रुप आफ्टर द सेशन अगर नहीं हुआ तो. हाँ जैसे अमृतापुरी वाला जैसे है, देन कानपुर वाले में अच्छे पे, वी आर ऑलरेडी गेटिंग ऑल द लिंक्स ऑन द चैट. ओके डन, ग्रेट. थैंक्स एवरीवन फॉर काइंड ऑफ चिपिंग इन एंड काइंड ऑफ सेंडिंग ऑल द लिंक्स. सो बेसिकली यहाँ पर सारे चीजें देखो ऑलरेडी एडेड ही है. सो इन कानपुर वाला यू कैन सी दैट द लास्ट डेट, सो प्लीज होल्ड दिस स्टेप टिल अक्टूबर 20. सो दे आर वेटिंग फॉर दिस. आफ्टर दिस यू आर सपोज टू डू द स्टैंडर्ड प्रोसेस. ठीक है, तो माई एक्सपीरियंस हैज बीन कि कानपुर वाले में सबसे पहले अर्लियर इट यूज टू बी रियली डिफिकल्ट क्योंकि तुम्हें मतलब पहले पे करके कुछ तो बैंक में करना पड़ता था. अब नाउ दे हैव मूव टू ऑनलाइन रेमिटेंस एंड जस्ट एडिंग इट टू गूगल फॉर्म, राइट?
मैं चेन्नई वाला भी ऐड कर ही देता हूँ, तीनों ऐड हो गया, चेन्नई भी ऐड हो हो गया। गया क्या? देन गुड। सो द चेन्नई फोक्स हैव एडेड ऑन वर्सल। अच्छा उन्होंने प्रॉपर्ली बनाया अपने से, दैट्स गुड टू सी दैट पीपल आर क्रिएटिंग साइट्स। तो देखो ये तीनों लिंक जो चैट पे है, फॉर ऑल ऑफ यू कैन जस्ट कॉपी इट फ्रॉम द चैट इटसेल्फ, और एल्स विल सेंड इट ऑन इन द स्लैक एज वेल आफ्टर द मीट। तो बेसिकली दीज आर द थ्री वेयर यू विल गेट द आइडिया ऑफ कि क्या क्या चीजें हैं, इंपॉर्टेंट डेट्स क्या है एंड स्टफ लाइक दैट। ऑल दोज थिंग्स वुड बी प्रेजेंट ओवर हियर, ठीक है। मे बी आई शो लेटर बाई प्रेजेंटिंग स्क्रीन, बट अभी आई थिंक इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। बट यू कैन गो थ्रू दीज लिंक्स एंड यू कैन गेट एन आइडिया ऑफ एग्जैक्टली क्या चल रहा है और क्या डेट्स है उनके। ये चीज दिमाग में रखना कि तुम दो ही रीजन में पार्टिसिपेट कर सकते हो, तो तीनों में मत रजिस्टर कर देना गलती राइट, से भी। दैट विल बी अ वेस्ट ऑफ मनी आई सपोज। आई डोंट नो अगर कोई करता है तो क्या होता है, आई हैव नेवर चेक्ड दैट वैसे, ठीक हाँ दैट्स ट्रू। है। बट आई फील मतलब तुम खुद से चूज करना, आई थिंक दैट कैन बी अ क्वेश्चन इटसेल्फ कि कौन सा रीजन करना चाहिए, राइट। सो विल टॉक अबाउट दैट अ लिटिल लेटर, ठीक है। नेक्स्ट जस्ट कन्वर्ट द नेक्स्ट क्वेश्चन। सो करंटली वी आर आंसरिंग द क्वेश्चंस फॉर द पीपल हु आर पार्टिसिपेटिंग फॉर द फर्स्ट टाइम, लाइक हु आर जस्ट द बिगिनर्स। सो द फर्स्ट क्वेश्चन वुड बी लाइक हाउ शुड वी पिक अप द पिक द टीम इफ वी आर पार्टिसिपेटिंग फॉर द फर्स्ट टाइम। ऑफ कोर्स यू डोंट हैव अ टीम करेंटली, सो व्हाट शुड बी योर बेसिस ऑफ मेकिंग अ टीम। सो माय सजेशन ऑन दिस वुड बी लाइक ऑफ कोर्स ट्राई टू पिक पीपल इन योर स्किल रेंज, बिकॉज if you're trying to ask somebody who is like a really high rated coder, he might not agree, like he would want the people of his skill level to make a team, and उनके लिए वही बेटर है क्योंकि तुम चाहोगे तुम्हारे कॉलेज का बेटर रैंक आए। तो ऑब्वियसली जो सबसे अच्छे कोडर्स है वो अलग से टीम बनाएंगे जो सबसे बढ़िया होगी, एंड वो ज्यादा अच्छा रैंक ला पाएंगे एंड ज्यादा अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। रैदर देन अगर हम ऐसा करेंगे कि लाइक 6 लोग हैं और मिक्स टीम बनाए, तो दोनों का रैंक कुछ ऐसा हो सकता है कुछ खास ना है, एंड लाइक जहाँ चांस हो सकता था एशिया वेस्ट फाइनल जाने का, वर्ल्ड फाइनल जाने का, वहाँ एक भी टीम ना जा पाए। सो दैट्स अ बिग थिंग। एंड टीम भी उस हिसाब से बनाना कि लाइक ऐसा मैंने देखा है काफी कि लोग ऐसे भी टीम बनाते हैं कि दोस्त दोस्त के साथ बना लेते हैं, लाइक ऑफ कोर्स जिनके साथ ज्यादा नहीं बनते उनके साथ नहीं ट्राई करते बनाने का। बट आई थिंक द चैलेंज इज दिस ओनली कि अगर तुम जिन लोगों के साथ नहीं बनते उनके साथ बनाते हो, दैट वो एक तुम्हारे लिए एक चैलेंज है कि तुम टीम एज अ टीम कैसे वर्क कर सकते हो। सकता है कि तुम्हारी चीजें लाइक एज अ टीम तुम बहुत ज्यादा बॉन्ड कर जाओ, एंड दैट इज अ गुड थिंग। एंड अगर तुम्हारे लिए अच्छा लाइक तुम्हारा अच्छा रैंक आ सकता है किसी पर्सन के साथ, तो आई वुड सजेस्ट कि तुम टीम बनाओ रैदर देन ये सोचो कि मैं अपने दोस्तों के साथ ही टीम बना लेता हूँ। दैट्स व्हाट माय सजेशन इज। राइट, आई काइंड ऑफ पुल्ड इन, मतलब मेरे दोस्त ही मेरे को ऐसा लगता है ऐसे बने थे कि वो लोग आईसीपीसी मतलब प्रिपेयर कर रहे थे तो साथ में डिस्कस करते थे, इसलिए ही वो लोग मेरे दोस्त बन गए एंड देन इवेंचुअली टीममेट्स बन गए। बट द वे मतलब आई वुड सजेस्ट इज कि यही है कि तुम्हें बस, मैंने जैसे सेकेंड ईयर में क्या किया था, आई अप्रोच माई सीनियर्स, क्योंकि सेकेंड ईयर पे मेरे ईयर पे उस टाइम पे इतना अवेयरनेस नहीं था, दिस इज 2017 एंड मतलब सीनियर्स में लोग अच्छा कर रहे थे। आई वॉज ऑल्सो डूइंग प्रिटी गुड इन ऐसे कोडशिफ्ट समर्स लॉन्ग, उस टाइम पे होता था समर्स वगैरह में, तो मैंने बहुत अच्छा करा था। तो आई रीच बेस्ड ऑन दैट प्रोफाइल आई रीच आउट टू सीनियर्स कि यार आप लोग भी कर रहे हो मेरे को ले लो इस बार, मेरे ईयर में मुझे इतना कोई नहीं दिख रहा है। तो मतलब तो मैंने उनको अप्लाई बोल बोल के किस तरह सीनियर्स की टीम में चला गया था। दैट डिड हेल्प मी इवेंचुअली, जैसे उन्होंने मुझे, आई वॉज अ डुअल डिग्री स्टूडेंट, तो उन्होंने मुझे थर्ड ईयर के एंड पे रेफरेंस भी दे दिया बिकॉज दे वर अ सीनियर टू मी। एंड आप आईसीपीसी में पार्टिसिपेट करते हो तो आपका अच्छा बॉन्डिंग बन जाता है, मतलब कि यार आपने इतने दिन खुद साथ में बैठ के प्रैक्टिस करी है, तो आप उनको बोलोगे यार एक रेफरल ये कर दो वो कर दो, तो दे हेल्प अलॉट। तो दैट हैज दैट डिड हेल्प मी। बट देन इवेंचुअली दैट वाज माय फर्स्ट अटेम्प्ट, आई डिडंट इवन क्वालिफाई ऑन ऑनलाइन राउंड। उसके बाद मैंने अपने ईयर में मेरे दो दोस्त बने लाइक शुभम एंड नीतीश, बोथ ऑफ देम लाइक स्टार्टेड डूइंग कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग अ लिटिल लेटर देन मी, बट मतलब इवेंचुअली एट द सेम टाइम एंड देन वी वर ऑल एट द सेम लेवल। तो मैंने उनको बोला कि दे वर प्रिटी गुड एट माई ईयर, मैंने उन दोनों को पिकअप किया एंड मतलब देन वी काइंड ऑफ क्रिएटेड दिस टीम, वी पार्टिसिपेट विद दैट सेम टीम फॉर द नेक्स्ट 2 ईयर्स। तो दैट इज हाउ इट वेंट फॉर अस। एंड वो ये कि आई थिंक इवेंचुअली ऐसा नहीं था कि हम लोग पहले दोस्त थे, बट हम लोग अच्छा कोडिंग कर रहे थे, बट टीम बनाए तो इसलिए बहुत अच्छा दोस्त बन गए। एंड वो ये कि जो लोग इतना हार्डवर्क साथ में करते हैं तो इवेंचुअली वो लोग ऐसे लाइक माइंडेड बन ही जाते हैं एंड उनका मतलब ऐसे दोस्ती हो जाता है। ऐसा नहीं है कि तुम लोग साथ में काम नहीं कर पाओगे, सबको आईसीबी से अच्छा क्रैक करना है तो एवरीबडी विल पुट इन द एफर्ट। तो दैट इज हाउ यू काइंड ऑफ इवेंचुअली गेट टू अ टीम, ठीक है। तो ढूंढो यार अपने साथ भी, अच्छा टीम ढूंढना इज अ आर्ट मेरे ख्याल से, तो किसी भी चीज में तो ढूंढो।
टीम के ढूंढते समय तुम ऐसा भी कर सकते हो, आई हैव सीन पीपल ट्राइंग टू फाइंड मतलब ऐसे डाइवर्स स्किल सेट्स की, यार कोई मैथ्स में अच्छा बंदा ढूंढ लिया कि यार कोई तुमने कोई देखा यार दोस्त, ये दोस्त मैथ्स बहुत अच्छा सॉल्व करता है, ये चीजें अच्छा करता है, तो यू कैन ट्राई टू डाइवर्स ऑन स्किल्स टू। बट मेरे ख्याल से एट द स्टार्ट इट डजेंट रियली मैटर, पहले स्टार्ट में जो अच्छा कर रहे हैं तुम्हें लग रहा है मेरे स्किल के लेवल में, जैसे जसकरण ने बताया वैसे लोगों को ढूंढो एंड साथ में ग्रो करो, दैट इज मच बेटर। ठीक है, तो दैट्स आई थिंक द पॉइंट फॉर माई साइड। एक किसी का क्वेश्चन है कि डेट्स क्यों होंगे रीजनल्स की, तो लाइक आप वेबसाइट पर चेकआउट कर सकते हो। वैसे अभी तो एक ही रीजन की मेंशन है आई गेस, चेन्नई की 21-22 एंड कानपुर की भी मेंशन है 17-18 दिसंबर, तो वो आप वेबसाइट पे आ जाती है रीजनल्स की डेट्स, तो वो वहां देख लेना। क्विक एंड क्वेश्चन जसकरण, लास्ट ईयर भी क्या नेक्स्ट ऑनलाइन राउंड सेपरेटली हुआ था, मतलब सेपरेट हुआ था हर रीजन के लिए या फिर इट वाज लाइक कॉमन ऑनलाइन राउंड कॉमन हुआ था एक्चुअली सबका एक ही टाइम पे हुआ था तीनों का, एक एक ही ही टाइम? ऑनलाइन राउंड से हाँ, फिर एक ही ऑनलाइन राउंड से तीनों हाँ सेलेक्ट किए थे राइट? हाँ इस बार उन्होंने लिखा है कि तीनों अलग अलग कर रहे हैं राइट, प्रिलिमिनरी हाँ इस राउंड। बार अलग है। वैसे हाँ पिछले साल भी स्टार्टिंग में उन्होंने कहा था अलग अलग होंगे, बट इन द एंड उन्होंने एक ही कर दिया। ओके, अब इस बार भी क्या पता, बट हाँ करेंटली तो अलग अलग ही है। आई फील मतलब वही है कि कॉन्टेस्ट कराना दैट्स फेयरली डिफिकल्ट, मतलब साइट वाइड ढूंढना, मतलब नए साइट्स। ओ सॉरी हाँ माय बैड, एक्चुअली मैं पिछले ईयर की बात कर रहा था। पिछले हाँ ईयर जो इस साल हुआ है आईसीबीसी, उसमें हाँ अलग अलग हुए थे। मथुरा का अलग हुआ था। हाँ दो, इस बार तो दो ही रीजन थे ना इस साल, वो पिछले साल तीन रीजन थे बट ओके। एक ही हुआ था इस हाँ, साल इस दो बार हुआ। अमृतापुरी एंड मथुरा ने अलग अलग कराया था राइट लास्ट ईयर, सेम हाँ सेम आई थिंक इस बार भी वैसे अलग अलग ही होगा बिकॉज एवरीबडी हाँ इज लाइक स्प्लिटिंग अराउंड इन दिस सेंस। पहले लोग एक ही ऑनलाइन, मेरे टाइम पे तो एक ही ऑनलाइन राउंड होता था, बट देन इवेंचुअली इट अच्छा हैज स्प्लिट नाउ, तो यू विल सी द सेम एज द लास्ट अटेम्प्ट व्हिच इज लाइक दिस ईयर स्टार्ट में जो हुआ था राइट, तो ग्रेट, दैट इज हाउ इट विल बी। कूल, नेक्स्ट व्हाट इज द नेक्स्ट क्वेश्चन देन? चलो नेक्स्ट तो में मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिगिनर्स को जैसे लैक ऑफ गाइडेंस रहती है कि हम आईसीपीसी के लिए प्रिपेयर कैसे करें। तो लाइक मेरा सजेशन ये होगा कि अगर आप पहली बार आईसीपीसी दे रहे हो तो आईसीपीसी के लिए स्पेसिफिकली अलग से प्रिपेयर करने का अभी मत देखो, अपने कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग स्किल्स बढ़ाओ। दैट्स व्हाट आई वुड सजेस्ट, कि इंडिविजुअल कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग स्किल्स बढ़ाओ, क्योंकि एक बार आप अपना स्किल बढ़ा लोगे दैट वुड बी इवेंचुअली बेटर फॉर द टीम। एंड लाइक आपको अपने स्किल, आपको एक तरह से अपना स्किल लेवल डिफाइन करने का मौका मिलेगा। तो इनिशियली जब आप पहली बार करते हो तो आपको अपना स्किल लेवल डिफाइन करना होता है, बाकी चीजें बाद में सोचनी होती है, टीम का या कुछ भी है। तो पहले अपना स्किल लेवल बढ़ाओ, तब आप इस लेवल पर पहुंच जाओगे कि एटलीस्ट जो फर्स्ट राउंड है वो क्रैक कर लोगे, रीजनल तक पहुंच पाओगे। तो एक एक बंदे के स्किल पे भी रीजनल पहुंच सकते हो। तो अभी आपका मेन एम ये होना चाहिए कि रीजनल तक पहुंच। तो मेरी साइड से है। राइट, आई थिंक जैसे गाइडेंस वाला पार्ट पूछ रहे हो, तो जैसे गाइडेंस के लिए क्या रहता है कि यू कैन ऑलवेज लाइक लुक एट ब्लॉग्स एंड स्टफ पढ़ने के लिए कि कैसे क्या लोगों ने एक्सपीरियंस लिखा है। आई थिंक देर आर फेयरली गुड अमाउंट ऑफ ब्लॉग्स दैट हैज बीन क्रिएटेड ऑनलाइन, बट वो जैसे जसकर ने बोला गाइडेंस की जगह पे आई थिंक इनिशियली तुम्हें इंडिविजुअल अच्छा कोडर बनना पड़ेगा, बिकॉज आई थिंक बियॉन्ड अ सर्टेन पॉइंट जो तुम सोच रहे हो अगर तुम्हें नेक्स्ट लेवल्स पे पहुंचना है विच इज एशिया वेस्ट फाइनल्स वर्ल्ड फाइनल्स, द की टू दैट इज एवरीबडी इन द टीम शुड बी एट अ लेवल कि तुम लोग मीडियम हार्ड सॉल्व कर पाओ, एंड देन फिर देन वॉट यू हैव टू डू इज कि तुम लोग अलग अलग लोग थोड़ा थोड़ा ऐसे अलग अलग टॉपिक्स देख सकते हो, किसी कोई किसी में स्पेशलाइजेशन कर रहा है कि यार ये टॉपिक मेरे से बनना चाहिए एंड स्टफ लाइक दैट, दैट इज वेन इट दैट कम्स इन टू पिक्चर। ठीक है, तो मेरे हिसाब से तो अभी स्टार्ट में तुम लोग को इंडिविजुअली सीपी इम्प्रूव करना है, दैट इज वट शुड बी योर मतलब गोल शुड बी, ये सब करना है। एंड ओवर हियर यू कैन काइंड ऑफ गो थ्रू, एक तो नंबर वन बेस्ट मेरे को लगता है प्रीवियस ईयर इज लाइक अ बेस्ट प्रैक्टिस फॉर दिस, तुम्हें एग्जैक्ट आइडिया लग जाएगा कि यार क्या पूछ रहे हैं क्या है, एंड बेस्ड ऑन दैट यू कैन सी पैटर्न्स इन प्रीवियस ईयर। आई थिंक जस्ट इज टेकिंग अ सेशन वेयर ही इज गोना डिस्कस क्वेश्चंस एंड क्या क्या पूछा गया है प्रीवियस ईयर्स में एंड स्टफ लाइक दैट, वेयर ही विल डिस्कस क्या टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है एंड क्या क्या चीजें आ रही है, सो दैट यू कैन प्रिपेयर दोज टॉपिक्स इफ यू फील कि यार यहाँ पर मेरा इंप्रूवमेंट चाहिए एंड मैंने उतना प्रैक्टिस नहीं कर रखा। ऑब्वियसली लाइक जेनरिकली तो देर इज सो मेनी टॉपिक्स, डीपी ग्राफ सबको ही पता है कि ऐसे टॉपिक्स एग्जिस्ट करते हैं राइट, बट देन उसमें भी कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, कितने डिफिकल्टी के पूछे जा रहे हैं एंड स्टफ लाइक दैट, दैट इज समथिंग यू विल गेट एन आइडिया ओनली व्हेन यू सी प्रीवियस ईयर राइट। तो इसलिए उसके हिसाब से तुम्हें एक बार लाइक खुद को देखना पड़ेगा कि मैं कहाँ पर स्टैंड कर रहा हूँ, हाउ कैन आई ग्रो एज अ इंडिविजुअल कॉन्ट्रीब्यूटर इन द टीम, एंड देन यू कैन थिंक यार अगर टाइम अभी कम है तो कैन आई ट्राई टू स्पेशलाइज, मतलब
कि डीपी मेरे से अच्छे से बने, मैं डीपी ज्यादा प्रैक्टिस कर लूँ। मेरे एक टीममेट को बोल दिया कि ग्राफ ज्यादा प्रैक्टिस कर लिया। मुझे ऐसा लगता है कि टू अ सर्टेन पॉइंट आप ग्रो कर सकते हो, बट देन इंडिविजुअल ग्रोथ में टाइम लगता है। कि मतलब इट्स इट्स नॉट अ गेम ऑफ 1 2 मंथ्स। मतलब जनरली तुम्हें 3 4 5 महीने लगते हैं टू गेट अ गुड बूस्ट इन रेटिंग या ऐसे बहुत ज्यादा ग्रो करने में। तो व्हाट यू कैन डू इज यू कैन डिस्ट्रीब्यूट। 3 लोग हैं अब तो तुम्हें पता है मेजर टॉपिक्स क्या क्या है। तो व्हाट यू कैन डू इज यू कैन स्प्लिट द टॉपिक्स टू कि यार इसमें मैं अच्छा करूंगा, इसमें तुम अच्छा करोगे। दिस इज समथिंग वी यूज इन द लास्ट ईयर फॉर आवर आईसीपीसी। यार हम लोग सबको ही इंडिविजुअली मीडियम हार्ड सॉल्व कर पाते थे, बट हमें हार्ड टॉपिक के लिए इतना टाइम नहीं था। तो था कि यार स्प्लिट कर लेते, अपना अपना टॉपिक का अपना अपना बेस्ट टॉपिक के क्वेश्चन कर लेने सारे बैठ के इस टाइप के। तो दैट इज वॉट वी डिड। तो सिमिलरली तुम लोग भी कर सकते हो। दिस इज वन सजेशन आई वुड गिव कि देख लो कि तुम किस टॉपिक में अच्छे हो। कोई मैथ्स में अच्छा होता है, कोई ग्राफ में अच्छा, कोई डेटा स्ट्रक्चर में अच्छा होता है, किसी को कुछ पढ़ना होता है तो वो खुद से चूज कर सकता है वो चीजें। तो आई वुड सजेस्ट कि ऐसे करके टीम स्प्लिट करो। वी हैव बीन डूइंग दिस। मतलब टॉपिक स्प्लिट करो टीम में। दैट वुड बी द बेस्ट वे टू स्टार्ट। कि तुम्हारे पास एक टारगेट गोल रहेगा कि यार ये लोग मेरे टीम में ये मेरे लिए देख रहे हैं, मुझे ये उनके लिए अच्छे से करना है। तो यू गेट टू ग्रो अ लॉट। आई स्टिल रिमेंबर सेकेंड ईयर में मैंने, हम लोग सिलेक्ट नहीं हुए थे, बट देन आई चोज स्ट्रिंग्स एज माई टॉपिक एंड आज तक वो मेरा स्ट्रॉन्गेस्ट टॉपिक ही रहा है। मतलब कि यार अगर कुछ भी आया, आई प्रिपेयर्ड बेसिक सही चीजें उस टाइम पे, थोड़ा सफिक्स आ रहे हैं, सब चीजें पढ़ी थी सेकेंड ईयर में, बट इट उसके बाद भी हमेशा से वो टॉपिक मैंने ही देखा है। और आई हैव प्रैक्टिस इवन हार्डर प्रॉब्लम्स। तो अब जैसे कुछ भी प्रॉब्लम थ्रो करो तो आई कैन सॉल्व, ट्राई आई कैन ट्राई टू सॉल्व एंड स्टफ लाइक दैट। तो दैट इज व्हाट हैपेंस व्हेन यू स्पेशलाइज ऑन टॉपिक्स। कि तुम्हें उसके अच्छे अच्छे लेवल के क्वेश्चंस भी पता होंगे, राइट? सो स्प्लिट ऑन टीम टॉपिक्स एंड दैट इज समथिंग आई लाइक हाईली सजेस्ट यू ऑल, राइट? ओके, और निखिल इज हाउ डू इम्प्रूव ऑन ग्रीडी मैथ्स प्रॉब्लम इंट्यूशन। ये तो पूरे दुनिया का प्रॉब्लम नहीं है क्या? कि हाउ टू इम्प्रूव ग्रीडी मैथ्स प्रॉब्लम्स, राइट? आई थिंक इफ आई से प्रैक्टिस दैट विल नॉट डू प्रॉपर जस्टिस टू इट। क्योंकि वो तो है ही, वो तो हर चीज में सेम ही आंसर है, प्रैक्टिस है ना। फॉर मैथ्स आई हैव सीन वन थिंग दैट हैज हेल्प्ड पीपल टू इम्प्रूव इंट्यूशन इज लाइक लुकिंग एट अ लिटिल बिट ऑफ प्रूफ्स। क्योंकि ये दोनों चीज जो तुम बोल रहे हो ना, दीज आर आफ्टर अ सर्टेन लेवल ऑफ इजी प्रॉब्लम्स यू स्टार्ट टू सी दैट दे आर अ लिटिल प्रूफ बेस्ड थिंग। मतलब तुम्हें ग्रीडी में भी क्विकली प्रूफ देखने को देखना पड़ता है, मैथ्स में भी यू नीड टू समटाइम्स प्रूफ कि यार मैं जो सोच रहा हूँ वो करेक्ट काम करेगा एंड स्टफ लाइक, ठीक है? तो इसमें क्या होता है ना, यू लॉजिकली डिड्यूस थिंग्स एंड टू कम टू नेक्स्ट स्टेप तुम्हारे दिमाग में क्लियर होना चाहिए कि हाँ ये पक्का से फॉलो करेगा इससे, राइट? तो ये जो लॉजिकल डिडक्शन है, दिस इज समथिंग दैट आई फील इम्प्रूव्स बाई रीडिंग प्रूफ्स इन जनरल। एंड दैट्स वाई हैव सीन पीपल हु आर गुड इन ओलंपियाड एंड स्टफ जनरली डूइंग गुड इन दीज टॉपिक्स टू। तो प्रूफ रीडिंग, प्रूफ के बारे में पढ़ना, थियोरटिकल बुक्स में थोड़ा देखना कि यार ग्रीडी के जो प्रूफ्स दे रखे क्यों काम कर रहे हैं, वो जो लॉजिकल डिडक्शन है ना उनको बार बार देखना इम्प्रूव्स योर ग्रीडी एंड मैथ्स प्रॉब्लम स्किल्स। ऑब्वियसली एकदम बिगिनर लेवल पे ये नहीं करने की जरूरत है तुम्हें, क्योंकि बिगिनर लेवल पे तो तुम अगर स्टैंडर्ड ब्लॉग्स भी पढ़ोगे, स्टैंडर्ड क्वेश्चंस पढ़ोगे तो दैट विल हेल्प अ लॉट लॉट मोर देन इज अ प्रूफ प्रूफ करना। बट देन ओवर टाइम वंस यू हैव पास दैट लाइक बिगिनर फेज, तुम्हें स्टैंडर्ड टेक्निक्स पता है, सीपी एल्गोरिदम पे जाओ, देर आर टन्स ऑफ एल्गोरिदम्स ऑन मैथ्स और ग्रीडी जो भी जिस पार्ट है उसके बियॉन्ड तुम्हें इंप्रूव करना है, तभी तुम्हें ये सब चीजें करनी पड़ेगी। पहले तो वो स्टैंडर्ड चीजें देख लो, ठीक है? उसके बाद यू कैन हैव अ लुक। वन रिसोर्स व्हिच आई थिंक आई जस्ट मेंशन, सीपी एल्गोरिदम इज अ रियली गुड रिसोर्स वेयर यू कैन गेट ऑल लिस्टेड एल्गोरिदम्स फॉर ऑल दीज थिंग्स। तो दैट विल हेल्प यू गाइज टू गाइड कि यार इसमें मैथ्स में क्या क्या टॉपिक्स है एंड स्टफ लाइक दैट, राइट? ओके, आई थिंक और भी डिस्कस करते हैं। आई थिंक आई विल टेक ऑल दीज क्वेश्चन। आई थिंक एड हॉक ग्रीडी तो इसके बारे में डिस्कस करेंगे एंड में थोड़ा सा और भी, बट देन दैट वॉज लाइक माई पॉइंट, आई जस्ट एडेड चिप्ड इन। ओके, जस्ट वन, हाँ लेट्स गो टू द तो नेक्स्ट क्वेश्चन। हेलो, पहले थोड़े कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं गाइस। आई डोंट हाँ डोंट तो गेट बोर्ड ऑन दिस। सो मुझे पता है कि अगर कोई पहले से कर रखा है तो उनको लगेगा कि यार ये तो इजी क्वेश्चन, सो विल कम टू हार्डर क्वेश्चन ऑल्सो, राइट? बट या जस्ट नेक्स्ट क्वेश्चन। लोगों का ये भी क्वेश्चन था कि हाउ टू प्रैक्टिस लाइक हाउ टू प्रैक्टिस फॉर आईसीपीसी एंड हाउ डू वी अंडरस्टैंड द प्रॉब्लम लाइक आर प्रॉब्लम अंडरस्टैंडिंग इज अ बिट वीक सो लाइक वी हैव अ प्रॉब्लम इन अंडरस्टैंडिंग सम प्रॉब्लम सो हाउ टू टैकल दैट तो लाइक आई वुड सजेस्ट कि अगर तुम्हें आईसीपीसी के लिए स्पेसिफिकली प्रैक्टिस करना है तो कोड फोर्सेस पर बहुत ज्यादा राउंड होते हैं लाइक इफ यू कैन सी यू कैन गो टू द जिम एंड लाइक सर्च फॉर आईसीपीसी राउंड देर आर मेनी राउंड फ्रॉम डिफरेंट कंट्रीज आई हैव सीन लाइक देर आर राउंड फ्रॉम चाइना रशिया एंड यू कैन सर्च फॉर राउंड यू विल गेट मेनी राउंड यू कैन प्रैक्टिस दोज राउंड एज अ टीम एंड फॉर बिगिनर्स मैं ये कह सकता हूँ कि एज तुम इंडिविजुअली प्रैक्टिस करो प्रिलिमिनरी राउंड लाइक टीम की तरह भी करो टीम की तरह करोगे तो बेटर रहेगा एक साथ बैठो एक बार
और पिछले साल के जो भी प्रिलिमिनरी राउंड्स हैं और रीजनल राउंड्स हैं एक बार बैठ के लगाओ एंड सी हाउ योर टीम कोऑर्डिनेशन वर्क्स. दैट वुड फॉर श्योर हेल्प यू इम्प्रूव योर परफॉर्मेंस इन द प्रीलिम्स एंड रीजनल्स. एंड उसके अलावा वही जो दूसरे कंट्रीज के राउंड है अगर आप देखोगे तो लाइक डिफिकल्टी वाइज भी दे रखे होते हैं, लाइक 3 स्टार 4 स्टार 5 स्टार, तो सी एफ पर जाकर आपको वो भी मिल जाएंगे. एंड उसके अलावा भी आप नेट पर भी ब्राउज करोगे आपको काफी के जो रीजनल राउंड्स होते हैं या प्रीलिमिनरी राउंड्स होते हैं वो इजियर होते हैं बाकी कंट्रीज के राउंड से. अगर आप रशिया वगैरह का देखोगे तो इसलिए वो काफी ज्यादा हेल्प भी कर लेते हैं आपको. अगर आप एक बार आपने वो क्वेश्चन लगा लिए तो दैट वुड हेल्प यू अलॉट. एक IOI करके साइट होती है, उसपे लाइक बहुत अच्छे क्वेश्चंस होते हैं अगर आपको बहुत ही हाई लेवल जाना है, बहुत ही हाई लेवल के प्रॉब्लम्स करने हैं. बट आई विल कम टू दैट लेटर. लाइक अभी हम लाइक मोस्टली बिगिनर्स के लिए बात कर रहे हैं क्वेश्चंस के लिए, तो उसके लिए उनके लिए तो यही है कि मतलब आप वही प्रैक्टिस करो, प्रीवियस ईयर के राउंड्स प्रैक्टिस करो. एंड अगर आपको प्रॉब्लम अंडरस्टैंडिंग में प्रॉब्लम आ रही है तो आई वुड से कि टाइम लो अपना, क्योंकि अगर आप देखोगे प्रीलिम्स देखोगे रीजनल देखोगे आपके पास कितने ज्यादा टाइम होता है. 3 आवर्स होते हैं प्रीलिम्स में और 5 आवर्स होते हैं रीजनल में. आपके पास लिटरली बहुत ज्यादा टाइम होता है. आप एक बार प्रॉब्लम को अच्छे से अंडरस्टैंड करो उसको शुरू करने से पहले. लाइक इट इज नॉट लाइक कोर्ट फोर्सेस की 2 आवर्स का कॉन्टेस्ट है और जल्दी जल्दी पढ़ के कर दो. इट डजेंट मैटर कि आप अगर आप 2-3 मिनट भी लेट होते तो आपका कोई रैंक में इतना ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, बिकॉज वहां पे पेनल्टी बहुत ज्यादा है. आप देखोगे 20 मिनट्स की पेनल्टी होती है ICPC में. तो रैदर देन कि आप गलत पढ़ के गलत अटेम्प्ट कर दो एंड आपके 20 मिनट चले जाए, इससे बेटर है कि आप 2-3 मिनट एक्स्ट्रा लो और क्वेश्चन अच्छे से पढ़ो, अंडरस्टैंड करने की कोशिश करो. एंड दैट वुड रियली हेल्प यू इम्प्रूव योर रैंक. आई थिंक दैट्स फ्रॉम माई साइड. जसकरन कम्प्लीटली कवर्ड इट ऑफ. तो वही है एक, मतलब जैसे मैं तो हमेशा सजेस्ट करता हूँ कि एक बार सैम्पल लॉजिक सोच रहे हो सैम्पल रन करो दिमाग में, क्योंकि वंस यू तुम वहां पर क्या है कि कंप्यूटर टाइम लेना इज लाइक कॉस्टली, वैसे ऑनलाइन में नहीं इतना ज्यादा, बट स्टिल मतलब अगर तुम सोच रहे हो कि मैं कोड कर दिया एंड देन तुम रियलाइज हो कि अच्छा मैंने गलत क्वेश्चन कोड कर दिया, दैट इज वन ऑफ द बिगेस्ट लाइक प्रॉब्लम्स दैट अ लॉट ऑफ बिगिनर फेस, कि मैंने क्वेश्चन ही गलत पढ़ लिया कोड कर दिया, फिर देख रहा हूँ अच्छा काम नहीं कर रहा है, सबमिट करो रॉन्ग आंसर आ रहा है, फिर चला ओ शिट क्वेश्चन गलत पढ़ा है, राइट? दैट शुड नॉट बी द केस. मतलब सैम्पल वगैरह रन करो, काफी बार तो उसमें दिख जाता है कि तुमने कुछ गलत पढ़ लिया है क्वेश्चन को, कि इसका आउटपुट ये क्यों दिया हुआ है, ओ शिट मैंने क्वेश्चन ही गलत पढ़ा है, राइट? दैट इज जनरली व्हाट हैपेंस. एंड एज लाइक जस्ट सेड, आई थिंक अभी जितना टाइम बचा है 2016 से उठाओ, 16 से लेकर के अभी तक के जितने प्रीलिम फर्स्ट राउंड हुए, प्रीलिमिनरी राउंड्स हुए, रीजन्स भी कर सकते हो बहुत सारे अगर लाइक टाइम मिल रहा है, बट पहले प्रीलिमिनरी राउंड्स करो. गो टू गोड वर्सेस जिम, नर्क सर्क, NEPC, सब बहुत सारे होते हैं जिनका जिनमें तुम्हें 2 स्टार 3 स्टार कॉन्टेस्ट भी मिल जाएंगे. 3 स्टार इज द वेरी आइडियल स्पॉट फॉर ऑल ऑफ यू गाइस, मतलब इंटरमीडिएट बिगिनर इंटरमीडिएट एडवांस तीनों लेवल पे 3 स्टार वुड बी अ वेरी आइडियल रेंज टू प्रैक्टिस एट, क्योंकि तुमसे अप्रॉक्सिमेटली 5 से लेकर के 10 क्वेश्चन के बीच में कुछ ना कुछ क्वेश्चन बनेंगे आउट ऑफ 12-13 क्वेश्चन जो उसमें अवेलेबल होते हैं, ठीक है? 4 स्टार में क्या होंगे कि तुम्हें तुमसे 2 ही क्वेश्चन बनेंगे, तुम इतने देर बैठोगे तो भी. तो 3 स्टार 2 स्टार कॉन्टेस्ट उठाओ जिम पे एंड देन प्रैक्टिस ऑन दैट विद टीम, दैट विल हेल्प ट्रिमेंडसली. मतलब आई थिंक हमने तो सेकेंड थर्ड ईयर के बाद से टीम प्रैक्टिस करने के लिए सिर्फ वही किया है, तो दैट इज वॉट विल बी देयर. एंड देन ऑब्वियसली इंडिविजुअल प्रैक्टिस तो यार ओपन CP प्रैक्टिस है, इट्स लाइक तुम्हें जिस टॉपिक में इंप्रूव करना है उस टॉपिक का प्रैक्टिस पर, दैट इज प्रेटी ओपन, ठीक है? तो दैट इज आई थिंक दिस पार्ट, एंड विद दैट वी कम टू द एंड ऑफ मोस्टली द लाइक बिगिनर वाला पार्ट, की हाउ टू लाइक फॉर दोज हुआ अटेम्प्टिंग दिस फॉर द फर्स्ट टाइम. लेट्स नाउ लाइक आई थिंक मूव टू द सेक्शन वेयर विल टॉक अबाउट सम क्वेश्चन विच वुड बी रेलेवेंट टू समबडी हु हैज पास्ट एक्सपीरियंस विद ICPC बट हैवंट क्रैक्ड रीजनल्स. मतलब थोड़ा सा ऑनलाइन राउंड किया, बट देन हाउ डू आई इम्प्रूव बियॉन्ड दैट, हाउ डू आई गो टू रीजनल्स, मेक श्योर कि आई गो टू रीजनल्स, हाउ डू आई परफॉर्म गुड ओवर देयर एंड स्टफ लाइक दैट, ठीक है? तो जस्ट करें, व्हाट्स द नेक्स्ट क्वेश्चन ऑन दैट? तो लाइक हाँ, काफी लोगों का ये क्वेश्चन था इसमें कि रिसोर्सेज क्या पड़े. लाइक हमने लोगों ने काफी चीजें कर चुके हैं, मतलब जो बिगिनर्स वाली चीजें होती है वो कर लिए हैं. लाइक बट क्या रिसोर्सेज पड़े कि हम अपना लेवल इम्प्रूव कर पाए. लाइक इवन इफ हम रीजनल देने जा रहे हैं उस पर अच्छा रैंक आ पाए, उसके लिए हम क्या करें. तो मेनली ये क्वेश्चन था. तो आई थिंक कि आपने शायद कुछ रिसोर्सेज देखे, काफी रिसोर्सेज देखे होंगे नेट पर. आपने लाइक YouTube वीडियोस देखते हैं लोग मोस्टली, लाइक काफी चैनल्स देखते हैं. बट एक रिसोर्स है जो मैंने जो मुझे काफी इंटरेस्टिंग लगा, यूसाको गाइड करके. मैं एक बार चैट पे लिख देता हूँ.
तो ये जो रिसोर्स है, लाइक ये वेबसाइट है, इसने मुझे काफी हेल्प किया। एक्चुअली ये रिसोर्स ना सबको कवर कर लेता है, बिगिनर्स को, इंटरमीडिएट्स को, एडवांस को, सबको कवर कर लेता है। इसमें लाइक थ्रू आउट सारे टॉपिक्स दे रखे हैं, लिटरली एडवांस लेवल तक दे रखे हैं। अगर तुम्हें सबसे बेसिक से जाना है तो इसमें ब्रॉन्ज सेक्शन है, अगर तुम्हें इंटरमीडिएट पे जाना है उसके लिए सिल्वर सेक्शन है, और थोड़ा एडवांस पे जाना है तो गोल्ड है, और गोल्ड के बाद भी एक प्लैटिनम है, एक बिल्कुल ही एडवांस्ड है। तो मैं ऑनेस्टली बताऊँ, मैंने जितना किया है मैंने मोस्टली गोल्ड किया है और थोड़ा बहुत प्लैटिनम किया है, एंड दैट हैज हेल्प मी क्रैक वर्ल्ड फाइनल्स। बट ऑन प्लैट तक अगर कर लोगे ना, लाइक इट वुड रियली हेल्प यू क्रैक वर्ल्ड फाइनल्स, दैट आई कैन से। बट एक बार आप ब्रॉन्ज और सिल्वर इज अ मस्ट अगर आपको अच्छा रैंक लाना है रीजनल में, तो दिस इज अ गुड रिसोर्स। इसमें थ्योरी भी दे रखे हैं, वीडियोज भी दे रखे हैं, एंड इसमें प्रॉब्लम भी होते हैं। एंड आई कैन ऑल्सो से कि बाकी तो आप जो आप प्रैक्टिस करते हो, जो वेबसाइट्स होती हैं, कोड फोर्सेस हो गया, एट कोडर हो गया, ये अच्छी साइट्स हैं, इन पर आप प्रैक्टिस कर सकते हो, एंड दैट वुड रियली हेल्प यू लाइक रीच गुड रैंक इन रीजनल्स एंड इवन क्रैक एशिया वेस्ट फाइनल्स। सो लाइक दिस इज फ्रॉम माई साइड। राइट, आई थिंक यूसैको इज वन ऑफ द बेस्ट साइट्स दैट एग्जिस्ट पर से, मतलब इसके मतलब बिकॉज दे हैव स्ट्रक्चर्ड इट ऑल सो वेल, है ना। तो जो लोग अभी क्रैक नहीं कर पा रहे उनके लिए सिल्वर ही सिल्वर तक अगर तुम कंप्लीट कर लोगे, आई थिंक यू विल क्रैक ऑनलाइन राउंड मोस्ट प्रोबेबली, क्योंकि एटलीस्ट इन इंडिया सेटिंग जितना होता है, मतलब अगर तुम्हारे कॉलेज में ऑलरेडी कोई बहुत एग्जिस्टिंग बहुत अच्छा टीम नहीं है, मतलब ऐसे एकदम ही अलग लेवल पे टीम नहीं है, देन आई थिंक इफ यू आर कवरिंग द टॉपिक्स दैट आर देयर इन टिल सिल्वर एंड थोड़ा सा गोल्ड के कुछ कुछ टॉपिक्स, तो आई थिंक यू विल बी एट अ स्टेज वेयर यू विल बी एबल टू क्रैक ऑनलाइन राउंड, एटलीस्ट गो टू द रीजनल्स फर्स्ट, राइट। जिन्होंने लास्ट जो लोग लास्ट ईयर अटेम्प्ट किए होंगे और नहीं कर पाए होंगे, राइट। बियॉन्ड दैट वही है कि फिर नेक्स्ट गोल्ड वाले लेवल पे जा सकते हो। सो यूसैको इज फॉर दोज हु डोंट नो, इट्स अ कॉम्पिटिशन दैट हैपन्स इन यूएस फॉर स्कूल स्टूडेंट्स, बट देन उनका सिलेबस ऑलमोस्ट इज लाइक ICPC विदाउट लॉट ऑफ, मतलब अब तो एडहॉक भी ज्यादा आता है, बट द लॉट ऑफ सेट द क्वेश्चन सेट दैट यूज टू बी देयर, इट यूज टू बी नॉन एडहॉक एट द स्टार्ट, एटलीस्ट सिल्वर लेवल पे थोड़ा रहता था, बट देन बियॉन्ड दैट गोल्ड सिल्वर में, गोल्ड प्लेटिनियम पे देयर यूज्ड टू बी रियली गुड डेटा स्ट्रक्चर्स, रियली गुड लाइक ऐसे मिक्स्ड आइडियाज एंड स्टफ, जो तुम्हें ऐसे जनरली नहीं दिखेंगे चीजों में। तो दैट्स व्हाई लाइक इट्स अ वेरी गुड कलेक्शन सेट। मतलब आई स्टार्टेड टीचिंग 4 years ago टू 5 years ago टू अ स्कूल स्टूडेंट इन यूएस फॉर यूसैको, तो मेरे को इसलिए यूसैको वाला पूरा रेलम का अच्छे से आइडिया, तो इट्स अ वेरी गुड प्रैक्टिस, ठीक है। वही करो, आई थिंक दैट वुड बी रियली गुड। कोड फोर्सेस वगैरह पे भी आई थिंक यू विल गेट दिस, लाइक टॉपिक वाइज अगर तुम्हें क्वेश्चन चाहिए अच्छे, तो ऐसे एक मोरास का एक ब्लॉग है, राइट, विच कंटेन्स लाइक टॉपिक वाइज अ लॉट ऑफ क्वेश्चन। आई डोंट थिंक यू विल नीड एनीथिंग, अगर तुम्हें किसी दिन टॉपिक वाइज क्वेश्चन की कमी पड़ रही है तो लाइक आई डोंट थिंक यू विल नीड मोर देन दिस एवर टू काइंड ऑफ प्रैक्टिस फ्रॉम, क्योंकि इसमें हर ही टॉपिक का ऑलमोस्ट ये है। आई थिंक देर वॉज अनदर ब्लॉग विच वॉज क्रिएटेड रिसेंटली, आई फॉरगॉट द नेम, बट ही ऑल्सो लाइक एडेड ऑल द टेक्निक्स का एक पूरा टेबल बनाया था, ही हैड क्रिएटेड, एंड इट हैड ऑल द आइडियाज दैट यू नीड, बट देन आई थिंक मोरास वाला ब्लॉग इज समथिंग आई यूज बैक व्हेन आई वाज प्रैक्टिसिंग टॉपिक वाइज, तो दिस इज समथिंग दैट यू कैन यूज, ओके। एंड इसके अलावा रिसोर्सेज आई थिंक वुड बी एनीथिंग दैट यू कैन डू फॉर कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग इंप्रूवमेंट, आई थिंक काफी सारे साइट्स एग्जिस्ट करते हैं, काफी चीजें हैं, तो स्टार्ट करो एक्सप्लोर करना चीजों को, क्या क्या चीजें हैं। आई थिंक अगर तुमने कुछ भी नहीं करा है तो जनरल पाथ तो वही है, लैंग्वेज सीखो, फिर उसके बाद सी मतलब लैंग्वेज के मतलब स्टैंडर्ड CF वगैरह पे AB सॉल्व करना स्टार्ट करो, देन सी के लिए ग्रीडी बाइनरी सर्च जैसे टॉपिक सीखो, देन उसमें इंप्रूव करो एंड देन उसके आगे बढ़ो एंड स्टफ लाइक दैट, राइट। सो दैट इज व्हाट यू नीड टू फोकस ऑन। तो ऐसे स्टैंडर्ड प्रोग्रेशन रहता है, बट देन अगेन फॉर दोज हु हैव ऑलरेडी ट्राइड वंस, आई थिंक यू वुड नो कि टॉपिक क्या एग्जिस्ट करता है, मुझे और प्रैक्टिस करना है कहाँ से करूँ, तो दीज आर साइट्स, यूसैको वुड बी अ फेयरली गुड स्टार्टिंग पॉइंट। साउंड्स गुड, आई थिंक मेरे मेरे एंड पे भी इतना ही सारा ही है, और अगर तुम लोग इसके को चाहिए अलावा तो लाइक हमारा भी लाइक सीनियर का भी एक प्रॉब्लम सेट है, आप वो भी चेकआउट कर सकते हो हमारी वेबसाइट पर। तो एक बार अपनी वेबसाइट पे लिख देता हूँ मैं। तो सीनियर हैज बीन क्रिएटिंग दिस प्लेलिस्ट ऑफ क्वेश्चंस व्हिच आर प्रीटी गुड, तो उसको एक बार चेकआउट कर लेना, उस पे यू विल हैव लाइक प्रॉपर क्वेश्चन लिंक्स जिसमें तुम जो सारे सॉल्व कर सकते हो टॉपिक वाइज, राइट, मतलब जैसे स्टार्ट से C++ TL मैंने देखा था, तो वो सारे टॉपिक्स जैसे है अच्छे से, तो यू कैन हैव अ लुक एट द साइट एंड सॉल्व द क्वेश्चंस ओवर देयर टू। सो दिस इज आई थिंक वन लिस्ट ऑफ रिसोर्सेस, काफी सारे और भी रिसोर्सेस एग्जिस्ट करते हैं, फॉर दोज हुआर सीनियर यू कैन वॉच लाइक यूट्यूब, माई यूट्यूब चैनल,
उस पे तुम्हें अच्छे अच्छे कंटेंट मिल जाएंगे, स्क्वायर रूट डिकम्पोजिशन, FFT के कुछ कुछ आइडियाज, जो प्रीवियस ईयर ऑनलाइन राउंड पे आया था वो सारे क्वेश्चंस वगैरह वगैरह, इस टाइप के कुछ कुछ डिस्कशन तुम्हें मिल जाएंगे. एंड देन देयर इज अ लॉट ऑफ थिंग्स दैट एग्जिस्ट अराउंड देयर, बर्न साइड लेमा, ये सब ऐसे क्वेश्चन पहले आ चुका है, तो उस टाइम के लिए हमने जब प्रैक्टिस किया था तो हमने सीखा था उसे. एंड देन आई हैव क्रिएटेड प्रॉपर सीरीज ऑन दैट एंड स्टफ लाइक दैट, तो वो सब भी चेकआउट कर सकते हो. दैट विल ऑब्वियसली गिव यू एन एज, क्योंकि आफ्टर सर्टेन पॉइंट वो एज वाले टॉपिक्स में सीखने ही पड़ेंगे, कि जो तुम्हें वो एक एक्स्ट्रा प्रॉब्लम सॉल्व करने में हेल्प करे, इंस्टेड ऑफ बीइंग कि यार जल्दी मैं एक क्वेश्चन सॉल्व कर दूं, क्योंकि उसमें फिर कंफर्म नहीं रहता है, उस दिन अगर कुछ मैसअप हो गया तो तुम गारंटी नहीं कर पाओगे अपना सिलेक्शन. आइडियली ट्राई टू प्रिपेयर इन अ वे कि तुम एक क्वेश्चन थोड़ा सा एक्स्ट्रा सॉल्व कर दो, दैट वुड बी बेस्ट वे टू काइंड ऑफ प्रैक्टिस, क्योंकि टाइमिंग तुम हमेशा अपने कंट्रोल में नहीं होता है कि अगर मैसअप हो गया तो क्या होगा. तो ट्राई करो कि ऐसा लेवल बिल्डअप करे कि एक क्वेश्चन एक्स्ट्रा करे, तभी तुम रीजनल मतलब रीजन तक जा पाओगे या उसके आगे जा पाओगे, राइट? तो वो डिफरेंशिएशन क्रिएट करने के लिए तुम्हें अच्छे टॉपिक्स पढ़ने ही पड़ेंगे. ओके, आई थिंक दैट्स आई थिंक अ गुड प्लेस टू काइंड ऑफ स्टॉप फॉर रिसोर्सेस, क्योंकि हमने बहुत रिसोर्स डिस्कस कर ही लिया है ऑलमोस्ट सारे, एंड सीनियर वाले भी कुछ कुछ करते हैं, बट देन आई थिंक लाइक सीनियर डिविजन के लिए, बट आई थिंक दिस इज फेयरली वॉट एग्जिस्ट. और तो मेरे ख्याल से मैंने जैसे एडवांस में कुछ कुछ चीजें करी है, बट आई थिंक वो नेक्स्ट सेशन में कवर करता हूँ कि और क्या क्या चीज कर सकते हो इफ यू वॉन्ट टू डू. बैक देन व्हेन आई वॉज प्रैक्टिसिंग सीनियर, ये सब नहीं था, जो भी जितने रिसोर्सेस आए सब नहीं थे, यूसा को नहीं था, ये नहीं था, ये नहीं था, इट हैड केम आफ्टर आई क्रैक माई वर्ल्ड फाइनल्स, तो नाउ थिंग्स आर अ लिटिल बेटर. मतलब आपने ज्यादा मुश्किल टाइम पे क्रैक हाँ मतलब किया है, एंड दैट्स अ रियली ग्रेट। आई हैव प्रैक्टिस्ड क्वेश्चंस फ्रॉम चाइनीज साइड्स, रशियन साइड्स, POJ, PKU, HDU, जिनका मतलब क्वेश्चन तो मैं ट्रांसलेट कर देना पड़ता था, बट देन दे यूज टू कंटेन सो गुड प्रॉब्लम्स कि वो इंग्लिश डोमेन में कभी आज तक आया भी नहीं है. एंड आई नो जो मुझे कभी कभी दिखता है इन कॉन्टेस्ट विच हेल्प यू विन समटाइम्स, जो अभी तक आया ही नहीं, आ ही नहीं रखा है, वो उधर से वो लोग छापते हैं, एंड देन आई गेट टू सॉल्व दैट, क्योंकि मैंने वहां से कर रखा है वो चीजें. तो आई हैव सीन सच आइडियाज कमिंग अच्छा डायरेक्टली, सो आई विल टॉक अबाउट सम ऑफ देम, कहाँ से क्या कर सकते हो, आई विल शेयर सम आइडियाज लाइक दैट टू. बट दीज आर मोस्टली फॉर वर्ल्ड फाइनल्स, मतलब जब तुम श्योर होगे तुम रीजनल से क्वालिफाई कर जाओगे, एंड देन यू वॉन्ट टू गो टू एडवांस लेवल, तब तुम्हें ये चीजें करनी चाहिए. उसके पहले से कोई पर्पस नहीं, उसके पहले बहुत रिसोर्स है, वो नहीं करो अच्छे से, दैट इज एनफ. ठीक है, ओके, सो लेट्स देन मूव टू नेक्स्ट क्वेश्चन. भैया सीट्स कितने होंगे इस बार अमृतापुरी में? नहीं, ये तो उनके डिक्लेयर करने का वेट करना पड़ेगा आई थिंक. क्या उन्होंने डिक्लेयर किया है? आई नीड टू चेक वंस. आई गेस नॉट, बट इन जनरल वैसे हर साल 150 के अराउंड होती है। या तुम लेके चलो कि तुम्हारे एक कॉलेज से एक या दो, तुम अभी प्रीलिमिनरी राउंड में तो अपने कॉलेज में कंपटीशन सोचो, तुम्हें अपने कॉलेज का सोचना है, तो अगर अपने कॉलेज में फर्स्ट आ रहे हो तो तुम सिलेक्ट हो जाओगे, दैट इज समथिंग यू शुड टारगेट. ठीक है, उनका सीट मत सोचो कितना है, तो हमें अपने कॉलेज में फर्स्ट आना है, दैट इज ऑल. नहीं, यूनिक कॉलेज वाला हट गया है, बट स्टिल मतलब आइडियल टारगेट होना चाहिए कि एक से तुम्हारे खुद के कॉलेज में एक से दो रैंक के अंदर तो आना पड़ेगा. मतलब आई डोंट सी सो मेनी कॉलेजेस हैविंग मोर देन टू टीम्स गेटिंग सिलेक्टेड, तो तुम अपने टीम सोचो कि तुम्हें मतलब नॉट बाय रेस्ट्रिक्शन, सभी कॉलेज के लोग पार्टिसिपेट करते कि यार वो रैंक में भी भर जाता है चीजें, तो आइडियली यू शुड ट्राई एंड फाइट फॉर द टॉप टू स्पॉट्स इन योर कॉलेज, तो दैट वुड बी अ गुड प्लेस टू पिक अ फाइट फॉर. उसके अलावा तो आई थिंक बाकी चीजें बहुत डिपेंडेंट है, तुम कंट्रोल नहीं कर सकते इन चीजों को. लास्ट ईयर देर वर ओनली टू रीजनल, दिस ईयर ऑल्सो टू रीजनल। नो, दिस ईयर देर आर थ्री रीजनल। वी हैव ऑलरेडी मेंशन्ड द साइट्स, हम एक बार स्लैक पर भी शेयर कर देंगे तीनों रीजनल्स का लाइक लिंक, तो कर लेना वहां से रजिस्टर। भैया ओवरऑल अंडर 100, ये तो बहुत सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ये तो तुम्हें करने के रैंक आने के बाद ही पता चलेगा. ठीक है, तुम मत सोचो अभी, अगर सोचोगे तो तुम टेंशन में रहोगे कि मुझे 800 भी नहीं चलाना है, कोई नंबर नहीं है ऐसा. ठीक है, अपना बेस्ट दो यार, लाइक नेवर लुक एट अदर्स, ये तो होता ही है लाइक परफॉर्मेंस पे। तो अपना बेस्ट दो, लाइक तुम्हारा स्किल बाद में जज हो जाएगा, अपने स्किल को अगर पहले ही जज करोगे तो इम्प्रूव कैसे करोगे? लाइक अपने इम्प्रूवमेंट पे ध्यान दो, इवन इफ यू डोंट गेट अ गुड रैंक, लाइक वर्क ऑन योर सेल्फ, ट्राई टू गेट इन टू रीजनल। बिकॉज ऑनेस्टली बताऊँ, लोग ना पहले ही हार मान लेते हैं लाइक बिना ट्राई करे। तभी आप देखोगे कि अगर लोग 2-3 महीना भी अच्छे से कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग करें ना, वो इंडिया के टॉप 500 में तो आई 500 इंडिया के टॉप पीपल में आ जाते हैं, लाइक नॉट एज अ टीम बट 500 पीपल में आ जाते हैं। तो अगर आप टॉप 500 इंडियन में आ रहे हो तो आप आराम से अंडर 100 आ सकते हो प्रीलिमिनरी राउंड या रीजनल्स में। करेक्ट, अंडर 100 सोचो, मेरे मेरे ख्याल से भी टारगेट अंडर 100 होना चाहिए.
अगर तुम्हें नंबर सोचना है तो 100 100 दो, बट मेरे से कोई नंबर मत दो खुद को यार कि मेरे को इस रैंक के अंदर आना है। इट्स लाइक मैं अपना बेस्ट दूंगा, जितना क्वेश्चन सॉल्व हो मेरे से अच्छे से। राइट, गुड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है जसकन? व्हाट आर द नेक्स्ट क्वेश्चंस? तो ये क्वेश्चन था कि हाँ वही कि एडवांस टॉपिक्स में थोड़ी डिफिकल्टी आती है एंड वही प्रैक्टिस क्वेश्चन मिलते नहीं है इजीली, तो मतलब कैसे क्वेश्चंस कैसे प्रैक्टिस करें, कहाँ से फाइंड करें, ये प्रॉब्लम है। तो मैं कहूँगा कि जो एडवांस टॉपिक्स भी है वो लाइक एक तो जो साको गाइड जैसे बताया था, रिसोर्स की बात कर ले तो जो साको गाइड है, और जो बाकी एडवांस टॉपिक का स्टफ है वो विवेक बेटर बता पाएंगे। वो अभी आपको एडवांस टॉपिक का काफ़ी अच्छी अच्छी साइट्स बताने वाले हैं, तो डोंट वरी अबाउट दैट। एंड बात करें कि लाइक फाइंडिंग प्रैक्टिस क्वेश्चंस, तो थोड़ी वेबसाइट्स होती हैं जो आईसीपीसी स्पेसिफिक प्रिपरेशन काफ़ी अच्छी हो सकती है जिनसे। तो लाइक एक तो मेन तो कोड फोर्सेज है। आजकल मैंने देखा है जो रीजनल और प्रीलिम में क्वेश्चंस आ रहे हैं वो कोड फोर्सेज से थोड़े बहुत सिमिलर आ रहे हैं। लाइक मैं अपना बताऊँ तो मैंने सिर्फ कोड फोर्सेज से किया है एंड काफी काफी क्वेश्चन बन जाते हैं आईसीपीसी के मुख से। मेरे टीममेट्स ने भी काफी क्वेश्चन लगाए हैं, उन्होंने थोड़ी एडवांस साइट्स कर रखी थी, बट मैंने जो कोड फोर्सेज से किया एंड प्रिलिमिनरी की बात करें तो वो सारा कोड फोर्सेज के बेसिस पर हो जाएगा कि अगर कोड फोर्सेज की प्रैक्टिस है। एंड रीजनल की बात करें तो हाँ थोड़ी थोड़ा एडवांस स्टफ लगता है, थोड़ी दूसरी वेबसाइट्स भी लगती है, उसके बारे में आपको ज्यादा विवेक बताएंगे। तो या दिस इज फ्रॉम माई साइड। ठीक है। तो देखो यार, मतलब एडवांस साइट्स मेरे ख्याल से इतना भी ज्यादा एडवांस में नहीं जाना चाहिए। मेरे ख्याल से कोड फोर्सेस इज अ गुड प्लेस टू काइंड ऑफ बी। मेरे ख्याल से कोड फोर्सेस में सभी टॉपिक्स हैं, तुम्हें जितना चाहिए उतना मिल जाएगा मोस्टली। बट एडवांस साइट्स में जैसे मेरे मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से मैं कैसे देखता हूँ कि देर आर लाइक सर्टेन साइट्स जो कुछ कुछ चीजों के लिए अच्छी है, ठीक है। इवन इफ यू थिंक अबाउट हैकर रैंक, हैकर अर्थ, स्पॉज, सब सबके सबका कुछ ना कुछ मेरिट डीमेरिट है, ठीक है। जैसे अगर तुम जाओगे हैकर अर्थ, हैकर रैंक, तो ये दीज साइट्स डू प्रोवाइड एकदम स्टार्टिंग के लिए बहुत अच्छी है। फिर एडवांस में जाओगे ना, सो इफ यू गो टू देयर हार्ड सेक्शंस, ठीक है, बी दैट फॉर डेटा स्ट्रक्चर, बी दैट फॉर डीपी एंड स्टफ, दे रियली हैव गुड क्वेश्चंस। अगर तुम सही से अगर उन क्वेश्चन को देखो, दे हैव रियली गुड आइडियाज दैट यूज टू बी आस्क्ड अर्लियर एल्गोरिथमिकली। तो तुम्हें एल्गोरिथमिक एक होता है, एक एडहॉक वाला साइड होता है, कंस्ट्रक्टिव वाला साइड होता है, एक होता है एल्गोरिथम वाला साइड, ठीक है। तो इफ यू हैव टू प्रैक्टिस एल्गोरिथम्स वाला साइड, तो तुम इन साइट पर भी एक्सप्लोर कर सकते हो। दे हैव गॉट फेयरली गुड क्वेश्चन। मतलब कोड फोर्सेस में क्या हो गया कि अभी जैसे तुम रिसेंट जितना देखोगे उसमें तुम्हें एल्गोरिथमिक क्वेश्चंस कम मिलेंगे, मतलब जो बहुत अच्छे एल्गोरिथमिक आइडियाज हैं। बट तुम्हें इन साइट्स में क्या है, तुम्हें बहुत अच्छे अच्छे एल्गोरिथमिक आइडियाज मिलेंगे, जो अगर आया तो जिसको पता है उससे ही होगा, नहीं तो नहीं होगा। इस टाइप का वो आइडियाज एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। तो मेरे ख्याल से वो चीजें तुम्हें मतलब थोड़ी प्रिपेयर करनी चाहिए, क्योंकि टिल अ सर्टेन पॉइंट जो स्टार्ट के जो डिफरेंशिएटिंग होते हैं मेरे ख्याल से वो कोड फोर्सेस वाले से हो जाएगा। बट देन एकदम हार्ड वाला जो दो तीन क्वेश्चन आता है उनको सॉल्व करने के लिए तुम्हें काफी अच्छे डेटा स्ट्रक्चर्स, काफी अच्छे लाइक ट्री डेटा स्ट्रक्चर हो गया, या कुछ अच्छा लाइक सेगमेंट ट्री पे यूजेज हो गया, या ऐसी चीजें तुम्हें पता होनी चाहिए। तो उनके लिए तुम्हें उस टाइप का कुछ आइडिया पहले देखा हुआ होना चाहिए कि सेगमेंट ट्री पे तुम कुछ 20 वैल्यूज रख दिए, या ऐसा कुछ कुछ अलग टाइप का कुछ लाइक आइडिया हो सकता है एक प्रॉब्लम में जो तुमने पहले देखा हो और वो सेम चीज आ गया हो। तो दैट इज समथिंग दैट यू विल हैव टू प्रैक्टिस। एंड मेरा रिकमेंडेशन में ये एक रहेगा। देन देर इज अनदर पर्सन, आई डोंट नो इफ यू नो, मुस्तफा साद करके देर इज अ पर्सन। हाउ मेनी ऑफ यू नो, हैव यू हर्ड अबाउट मुस्तफा साद? मैं एक साइट तुम्हें ढूंढ के भेजता हूँ क्विकली। आई डोंट नो हाउ मेनी ऑफ यू हैव सीन दिस बिफोर। ठीक है, आई जस्ट क्विकली, यस, देर इज अ शीट दैट मुस्तफा साद यूज टू लाइक, क्या तुम लोग को स्क्रीन दिख रही है? आई एम नॉट श्योर। क्विक प्लस वन इफ थिंग्स आर विजिबल। ओके, तो बेसिकली व्हाट ही हैड डन वाज ही यूज्ड टू क्रिएट अ लॉट ऑफ गुड एसएस शीट्स एट द स्टार्ट, ठीक है। एंड ही इज लाइक अ ट्रेनर फॉर द अरबिक रीजन फॉर ओवर 7 8 ईयर्स। मतलब ही इज लाइक वेरी गुड। तो जैसे उसका एक बिगिनर शीट आता है विच इज फेयरली गुड, बट मैंने इतना नहीं किया था। मैंने उस टाइम तक लाइक स्पॉज एंड उससे दूसरे का सब जगह से रैंडम रैंडम किया था, ठीक है। बट देन देर वॉज दिस सीनियर ट्रेनिंग विच ही लाइक काइंड ऑफ स्टार्टेड विथ। देर इज दिस, आई डोंट नो वेर इज द सीनियर ट्रेनिंग वाला ब्लॉग। यस, सो बेसिकली वॉट ही डिड वंस वॉज देर वॉज अ सीनियर ट्रेनिंग वेर विच ही क्रिएटेड विच वॉज आइडियली टारगेटेड फॉर दिस, पर इतना होता नहीं था, ठीक है। मतलब इट वॉजेंट रियली दिस लाइक बिग। तो यू कैन सी एट दैट पॉइंट टाइम, मतलब आई वॉज अ पार्ट ऑफ दिस, अ लॉट ऑफ फोक्स हुर गुड ड्यूरिंग दैट टाइम
लाइक राहुल दुग्गर एंड ऑल दोज पीपल वेयर पार्ट ऑफ दिस सीनियर ट्रेनिंग बैक देन, ठीक है. एंड इस पे मतलब बेसिकली यू हैड अ फेयरली गुड सेट ऑफ क्वेश्चन विच ही हैव मेड द लिस्ट अवेलेबल आई थिंक नाउ. ओके ठीक है, तो दीज वेर लाइक फेयरली हार्ड क्वेश्चंस. ओके मतलब अगर तुम्हें हार्ड सेट पे जाना है तो नाउ आई फील दिस इज अ रियली गुड रिसोर्स विच एग्जिस्ट इन जनरल, कि तुम्हें एक से एक आइडियाज बेस्ड ऑन उसका लेवल तुम्हें मिलते जाएगा चीजों का. ओके इफ यू वॉन्ट टू प्रैक्टिस टॉपिक वाइज एंड इवन रैंडमली ऑल्सो, ऐसा कुछ नहीं कि इससे कर सकते लेके शफल कर दो, ठीक है. बट तुम्हें ऐसे ट्री बैलेंस, दिस इज अ वेरी गुड लाइक ट्री प्लस ऐसे ये क्या बोलते हैं कन्वेक्स हल ट्रिक का क्वेश्चन है, जैसे ये सारे मुझे मुझे ऐसे नाम से सब चीजें याद रहती है, आई डोंट नो वाई, बट मैंने उस टाइम पे बहुत ज्यादा सॉल्व किया था इस क्वेश्चन को, दो तीन बार रिवाइज भी किया था आईसीपीसी के पहले. बट देर आर दीज फेयरली गुड क्वेश्चन दैट एग्जिस्ट एंड इस पे बहुत सारे अच्छे आइडियाज हैं. इट एनकॉम्पसेस हैकर रैंक, कोड शेफ, टॉप कोडर, यूवीए, सबसे वो लिंक देते थे, ठीक है. एंड आई डिडेंट सॉल्व मच 100 क्वेश्चन बट आई डिड सी अ लॉट ऑफ गुड इंप्रूवमेंट. तो दिस इज वन रिसोर्स दैट आई फील नाउ इज अ पब्लिक मटेरियल एंड हैज रियली गुड क्वेश्चन सेट फॉर सीनियर फोक्स. अगर तुम्हें सच में सीनियर लेवल पे ग्रो करना है टॉपिक वाइज और फॉर एनी ऑफ दैट रीजन, बहुत ज्यादा क्वेश्चन ऑब्वियसली इतने नहीं कर पाओगे, बट देन स्टिल देर इज अ गुड सोर्स विच यू कैन प्रैक्टिस, जिसमें मेन टॉपिक तुम्हें दे रखा है टॉपिक वाइज भी तुम प्रैक्टिस कर सकते हो. 7, 6, 7, 8 वुड बी अ गुड रेंज, जहाँ पर मतलब इफ यू आर 2000 प्लस 6, 7, 8 वुड बी अ गुड रेंज. इफ यू आर 1800 टू मतलब 1600 प्लस, तो आई वुड से 5, 6, 7 वुड बी अ गुड रेटिंग लेवल दैट यू शुड टारगेट. तो दिस इज वन साइड दैट आई विल रिकमेंड, जो मेरे ख्याल से अब सेट दैट आई थिंक पीपल शुड यूज नाउ टू अपग्रेड देयर सीपी गेम. बट अगेन इसमें भी वही है, दिस इज लिटिल एल्गोरिदमिक ऑन साइट. कोड फोर्सेस इज द लाइक आइडियल प्लेस टू प्रैक्टिस फॉर कंस्ट्रक्टिव एंड एडॉप्ट प्लेस साइट्स. अगर तुम्हें वो पार्ट इंप्रूव करना है तो गिव कोड फोर्सेस वर्चुअल्स, गिव कोड फोर्सेस कॉन्टेस्ट, गिव प्रीवियस ईयर यूरोपियन साइट्स एज वेल, उसमें भी लाइक कंस्ट्रक्टिव क्वेश्चन एडॉप्ट क्वेश्चन रहते थे एंड दैट विल गिव यू फेयरली गुड प्रैक्टिस ऑफ दैट टू. So that will be, I think, few additions from my side. I'll like kind of send you the link of this blog ताकि तुम इससे मतलब मोसा साठ के सारे ब्लॉग्स पे भी जा पाओ. एंड देन यहाँ पर प्रॉब्लम शीट का लिंक भी है, तो यू कैन एक्सेस दैट डायरेक्टली ओवर हियर एंड दैट विल गिव यू बोथ द थिंग्स. ठीक है, आई थिंक ही हैड रिटन अ लॉट ऑफ थिंग्स, ही हैड रिटन सम गुड दिस, मतलब उसमें मतलब उसने कैसे करके रन किया. सो आई लाइक सो व्हेन आई स्टार्टेड एल्गोसेनिथ राइट, तो मेरा वन ऑफ माय इंस्पिरेशंस वाज दिस पर्सन बिकॉज ही हैड क्रिएटेड अ ट्रेनिंग व्हिच आई सॉ वाज वर्किंग समहाउ एंड आई थॉट कि यार ये क्यों काम कर रहा है. बेसिकली व्हाट ही डिड वाज ही हैड अ वेरी गुड पूल ऑफ कलेक्ट क्वेश्चंस, ही हैड गुड पूल ऑफ सॉल्यूशंस, ही हैड गुड पूल ऑफ आइडियाज टू चूज फ्रॉम एंड ही यूज्ड टू गिव यू फीडबैक कि यार ये टॉपिक करना है. आई यूज टू गिव हिम कि मेरे टीम में मैंने चूज किया है मुझे लाइक स्ट्रिंग्स के अच्छे क्वेश्चंस करने हैं, तो ही यूज्ड टू गिव मी अ लॉट ऑफ गुड स्ट्रिंग क्वेश्चंस एंड स्टफ. तो दिस इज वॉट हेल्प्ड अ लॉट इन ग्रोइंग. प्लस वो ये कि क्वालिटी प्रॉब्लम मैटर तो करता है कि तुम कितने ज्यादा आइडियाज जानते हो, ठीक है, ओवर टाइम, तो वो चीजें काफी हेल्प करती है. तो यू कैन लुक एट हिज लाइक वर्क. आई थिंक ही इज अ फेनोमिनल लाइक कोच इन जनरल. आई हैव टॉक टू हिम पर्सनली टू, बट वही है कि नाउ आई थिंक ही इज लिटिल मोर बिजी इन अदर स्टफ, बट ही इज अ फेनोमिनल कोच इन दैट सेंस एंड यू कैन लुक एट हिज लिस्ट. ये इससे बेटर तुम्हें आई थिंक सीनियर लेवल पे वो जो यूसाको गाइड है प्लस ये, इससे ज्यादा तुम क्वेश्चन नहीं कर पाओगे कभी जिंदगी. मतलब इतने क्वेश्चन करने में तो बहुत टाइम लग जाएगा, 100 ही क्वेश्चन कर लो तो बहुत बड़ी बात है मेरे ख्याल से. बट देन दे हैव गुड उतने में आइडियाज. बंदा लेजेंडरी ग्रैंड मास्टर बन जाएगा। हाँ अगर ये अगर पूरा अगर किसी ने कर लिया तो वो लेजेंडरी ग्रैंडमास्टर बन जाएगा. आई कैन गारंटी, कैन टेस्टिफाई दैट, ठीक है. अगर कोई ये पूरा कर लिया तो ही विल बिकम लेजेंडरी ग्रैंडमास्टर, क्योंकि इसके बाहर तो आइडिया ही नहीं एग्जिस्ट करता होगा मेरे ख्याल से. बट दिस इज वेरी टफ टू कवर, ऑब्वियसली दिस इज बियॉन्ड पॉसिबिलिटी कि तुम सारे कवर कर लो. यू हैव आईओआई कैटेगरी एज वेल, कि जिसमें आईओआई के जैसे पीओआई, एपीओ, एपीआईओ, ये सारे कॉन्टेस्ट होते हैं, दिस ऑल्सो कंटेन गुड क्वेश्चन. मैंने हम लोग अपने टाइम पे पीओआई और एपीआईओ के क्वेश्चन, सीओसीआई इज ऑल्सो समथिंग यू कैन पार्टिसिपेट इन, इनके क्वेश्चन डुएबल होते हैं और अच्छे मतलब ऐसे इंक्रीमेंटल क्वेश्चन होते हैं. सॉरी फॉर द इंटरप्शन. तो ये सारे देख सकते हो, ये तीनों कॉन्टेस्ट हम लोग देखते थे. सीओसीआई वी यूज टू फॉलो मी एंड शुभम. तो जैसे अभी भी ऐसा है कि शुभम मेरा फ्लैटमेट है, नीतीश अभी यूएस चला गया, तीनों गूगल में ही थे, तो नीतीश यूएस चला गया, शुभम टीममेट अभी फ्लैटमेट है, तो ही यूज टू ही आल्सो लुक एट सीओसीआई. हम लोग डिस्कस करते थे चीजें, ठीक है.
तो ये तीन चार कॉन्टेस्ट, CEO IO इज द साइट नेम, ये इससे बेसिकली CSCS का साइट भी इसी से बना है टू सम डिग्री, CEIOI वाले कॉन्टेस्ट के साथ और से OI वाले कुछ कुछ कॉन्टेस्ट के साथ एंड स्टॉप, तो यू कैन हैव अ लुक एट दैट एंड कैटेगरी वाइज तुम देख सकते हो ये कैटेगरी इसमें नहीं, सॉरी ये जो जैसे कोई ना कोई ट्रेनर इसमें से मैं भी रहा हूँगा तो उन लोगों ने क्या लिखा है इस क्वेश्चन में, आइडिया क्या था, मतलब कुछ कुछ चीजें राइट। आई ऑल्सो हैड माई ओन सुपरविजन लिंक, उस पर मैं आई यूज टू एड कि मैंने क्या सीखा मैंने क्या किया, तो ही यूज टू कलेक्ट ऑल दीज सजेशन ऑन प्रॉब्लम्स इन अ शीट विच इज रियली गुड। आई डोंट थिंक यू विल गेट मोर कमेंट्स ऑन क्वेश्चंस एवर मोर देन दिस एनीवेयर, यार लोगों का खुद का नोट्स तुम्हें मिल जाए किसी क्वेश्चंस पे, दिस फेयरली रेयर यू नो, तो दिस इज समथिंग यू कैन रेफर। आई थिंक दिस इज बाई फार वन ऑफ द बेस्ट रिसोर्सेज दैट एग्जिस्ट फॉर सीनियर लेवल। ठीक है, तो आई थिंक दैट विल बी ऑल रिसोर्स वाला पार्ट फ्रॉम माई साइड, इससे ज्यादा मुझे मतलब रिसोर्स और भी है यार, मतलब आई वुड से जैसे आई यूज टू डू लाइक वन थिंग आई विल, चलो रिसोर्स वाला पार्ट खत्म ही कर लेते क्योंकि बार बार रिसोर्स माइट बी रिपीटेटिव क्वेश्चन इवन बियॉन्ड दिस। डू यू हैव मोर रिसोर्सेज टू शेयर जस्ट करंट, या फिर मैं एक मेरी और साइड से दिखाता तो हूँ, मैं एक और कवर कर देता हूँ लाइक जैसे हाउ आई यूज टू प्रैक्टिस। ठीक है, मैं तुम्हें एक चीज दिखाता हूँ बस कि द वे आई यूज टू प्रैक्टिस वाज समथिंग, जैसे कि मैं जैसे लाइक प्रॉपर लाइक ट्रैक करता था कि यार मैंने क्या सॉल्व किया है जस्ट सो दैट आई कुड रिवाइज। ठीक है, जैसे कुछ कुछ चीजें हो गई रैंडम अब सॉल्व किया, प्रोबेबिलिटी डीपी के क्वेश्चन सॉल्व किए कि यार जैसे कुछ कुछ वीजेट पे सॉल्व करता था, दिस वर चाइनीज साइट्स लोगू, ठीक है HDU हो गया, ये सब हो गया, तो इस पर जैसे आई यूज टू राइट कि यार क्या क्या आइडिया एग्जिस्ट करता है, क्या चीजें कर सकते हैं कि इक्वेशन बना के डिपेंडेंसी सुपर नाइस की क्या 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 मैंने ये सब, दीज आर ऑल हार्ड क्वेश्चन, दीज आर गॉशियन एलिमिनेशन ये वो फालतू वाले क्वेश्चन टॉपिक्स है। ठीक है, दीज आर ओनली फॉर द लास्ट ईयर, आई टू प्रैक्टिस इट इन द लास्ट ईयर। ठीक है, मैथ्स के हो गए तो मैथ्स के भी ये सब गंदे गंदे क्वेश्चन है, मतलब दिस लाइक दिस इज मैंने हैकर रैंक का पूरा सेट सॉल्व किया था मैथ्स का बहुत सारे। ठीक है, कि कुछ कुछ फिर बना के रिलेशन फिर बना के इसका जैसे GCD का प्रॉपर्टी आता है, व्हाट इफ समबडी आस्क यू टू फाइंड LCM ऑफ फिबोनाचीज तो उसको कैसे रिड्यूस करेंगे एंड स्टाफ, इसमें जैसे बहुत अच्छे, दिस इज अ वेरी गुड क्वेश्चन इन जनरल, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन है यार, क्वेश्चन की कोई कमी नहीं है दुनिया में, करते रहोगे तो मिलते ही रहेगा। यू कैन ऑल्सो फाइंड मोर एंड मोर गुड आइडियाज ऑन थिंग्स की यार, बहुत सारे अलग अलग टॉपिक पर आइडियाज करते हैं, इसको कुछ नहीं है। जैसे रैंडम रैंडम ऐसे देर इज दिस क्वेश्चन, अगर कोई ये क्वेश्चन देखा तभी उसे पता चलेगा कि एक डेटा स्ट्रक्चर चतौली ट्री बोली कुछ एग्जिस्ट करता है विच वर्क्स ऑन रैंडम डेटा स्ट्रक्चर, तो इफ यू डोंट इफ यू हैव नेवर सीन यू विल नॉट नो दिस दैट इज हाउ इट वर्क्स, तो दिस इज वॉट यू कैन काइंड ऑफ गो थ्रू एंड यूल लाइक गेट मेनी मोर क्वेश्चन इस तरह से। दिस इज रैंडम ZOJ बोल के एक साइट है, गेम थ्योरी में कुछ कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस करता था मैं, स्ट्रिंग्स के मैंने बहुत क्वेश्चन प्रैक्टिस किए थे कि अनबंड वो सब सफिक्स ऑटोमेटा बनाओ ये करो वो करो दुनिया भर के लेग्स के मशीन करके, एंड दीज आर लाइक रैंडम चाइनीज ब्लॉग्स, इफ यू विल सी दीज आर रैंडम चाइनीज ब्लॉग्स, पता नहीं अब खुलेगा अभी कि नहीं, चाइनीज साइट्स का तो मुझे भरोसा नहीं रहता ज्यादा, बट आई यूज टू ट्रांसलेट बैक देन, अब तो अच्छा खुल रहा है। जैसे दिस इज यूसागो 2006 दिसंबर का क्वेश्चन का, सो चाइनीज लोग पता है क्या करते हैं, दे यूज टू दे क्रिएट रिपोर्ट्स ऑफ व्हाट दे हैव सॉल्व। ठीक है, तो यू कैन रीड द समरी एंड यू कैन गेट द आइडिया वेरी क्विकली, मतलब इट्स लाइक एडिटोरियल बट दे आर थॉट प्लस दे आर कोड, एंड मैंने उनमें बहुत चीजें नोटिस किए कि यार दीज आर देर आर लॉट ऑफ गुड आइडियाज दैट एग्जिस्ट, जो तुम्हें अभी कोडफोर्स के ब्लॉग्स में भी शायद नहीं मिले। ठीक है, जनरल ऑटोमेटा क्या होता है एंड स्टाफ लाइक दैट, यस आई विल शेयर दीज थिंग्स। ठीक है, तो ये सारी चीजें एग्जिस्ट करती है, रैंडम चीजें ही है, FFT वगैरह हो गया, मतलब ये सब चीज तो तुम करोगे ही अगर ओवर टाइम तुम इम्प्रूव करना है ना, बट वही है कि ऐसे बहुत सारी चीजें एग्जिस्ट करती है। मोरास कैसे मोरास का लिस्ट से सपोज मैं बिट ऐसे बिट सेट्स प्रैक्टिस कर रहा था तो यू विल सी बंच ऑफ क्वेश्चंस लाइक दिस, तो वही है ऐसे बहुत सारे टॉपिक्स एग्जिस्ट करते हैं, बट देन ओवर टाइम यू विल हैव टू सॉल्व एंड चूज योर ओन क्वेश्चन एंड स्टफ। ठीक है, आई थिंक दैट्स प्रीटी मच रिसोर्सेज, गो फॉर द शीट दैट आई शेयर्ड, मैंने तुम लोगों को जो मुस्तफा साद वाला शीट शेयर किया, इफ यू वॉन्ट सीनियर क्वेश्चन दैट्स द शीट फॉर यू, बता रहा हूँ तुम्हें। ठीक है, बिकॉज अ लॉट ऑफ थिंग्स दैट आई एडेड ओवर हियर, ये सब तो मैंने खुद भी आधे सॉल्व नहीं किए, मतलब मैं ऐसा कर रहा था आई टू कलेक्ट, मुझे कलेक्ट करना बहुत अच्छा लग रहा था कि यार अच्छा अच्छा क्वेश्चन मिल रहा है चलो सॉल्व कर रखते हैं सेव करके, बट देन मैंने भी खुद भी नहीं भी किया है काफी बार, बट मेरे को बट काफी बढ़िया लगा ये। मतलब मैं सोच रहा हूँ अगर मैं भी कर मतलब दैट इज क्वाइट अ गुड हैबिट टू डू, लाइक क्वेश्चन स्टोर करके रख लो। क्योंकि काफी बार ऐसा होता है कि तुम्हें
याद आता है कि तुमने सिमिलर क्वेश्चन किया है, बट तुम्हें ये नहीं याद आता है कहाँ किया है कब किया है। बट अगर ऐसे स्टोर करके रखते हैं तो लाइक इट इज बेटर। राइट तो मैंने ये लाइक रियलाइज किया था मेरे सेकंड वर्ल्ड फाइनल्स के टाइम, मतलब जब आईसीपीसी के टाइम पे, कि रीजनल के टाइम पे आई वाज फाइंडिंग इट वेरी डिफिकल्ट टू रिवाइज गुड आइडियाज, कि मेरे बेस्ट आइडियाज कहाँ गए, क्योंकि बेस्ट आइडियाज ऐसे होते हैं कि यार वो पता होना चाहिए, मतलब उसमें बहुत अच्छा कुछ ट्रिक था, ठीक है. तो देन आई रियलाइज यार, हाँ जब मैं यहाँ पर एक बार रख के रखा हूँ तो देन इट हेल्प्स. तो मैंने सोच लिया था कि लास्ट ईयर जो मैं पूरा प्रैक्टिस करूंगा, आई विल डॉक्यूमेंट कि यार ये क्वेश्चन, मुझे कोई भी अच्छा क्वेश्चन मिला, आई विल कीप इट समवेयर, ताकि मैं वापस से जब रीजनल्स हो या वर्ल्ड फाइनल्स हो तो उसके पहले मैं बैठ के प्रैक्टिस कर पाऊँ, एशिया वेस्ट फाइनल्स हो तो उसके पहले प्रैक्टिस कर पाऊँ. तो दैट दैट डिड हेल्प. एंड वही है कि कुछ नहीं, अपना खुद से कुछ भी लिख लो, मतलब मैं तो ऐसे लिख देता कि बहुत ही बकचोद मिस्टेक कर रखी है, ये सब लिख देता था मैं अपने नोट्स में, ठीक है. बट जो भी अच्छा है, मतलब लाइक इट्स योर ओन नोट्स, जो लिखना है लिखो, इसलिए मैं शेयर नहीं करता हूँ, पता नहीं क्या क्या लिख रखा है मैंने इसमें. बट मुझे एक बार उसे सैनिटाइज करना पड़ेगा पूरे टेक्स्ट को. बट वही है कि मोर देन क्वेश्चंस इट्स मोर अबाउट कि अपना खुद का नोट्स. सैनिटाइज करने के बाद फिर फील नहीं आती ना। हाँ वही वही, वो भी है, ये भी है, मैंने कुछ भी लिख रखा है वैसे बहुत जगह पे. मुझे एक बार करेक्शन करूंगा मैं, करके देखता हूँ, आई विल शेयर दीज शीट्स आल्सो. बट मोर देन दिस, मेरे ख्याल से तुम अगर वो कर लो ना, क्या नाम है, लाइक जो पहले का जो शीट बताया मैंने मुस्तफा साद वाला टॉपिक पे, उससे ज्यादा तुम्हें क्वेश्चंस चाहिए ही नहीं, इट्स नेवर रिक्वायर्ड, मैं बता रहा हूँ तुम्हें. वन मोर प्रैक्टिस, लास्ट फाइनल रिसोर्स, इसके बाद आई विल क्लोज रिसोर्स वाला सेक्शन. वन मोर प्रैक्टिस दैट आई विल क्विकली शो, व्हिच आई डिड बैक इन आईसीपीसी, इज कॉल्ड दिस प्रिपरेटरी सीरीज, व्हिच यूज्ड टू हैपन अर्लियर इन 2014 इंडिया में होता था. तो दीज वेयर, जैसे क्या होता था कि 10 इंडियन टीम्स जो वर्ल्ड फाइनल सेलेक्ट हुई है उनका एक कैंप होता था, एंड एवरी टीम यूज टू क्रिएट अ क्वेश्चन फॉर कॉन्टेस्ट फॉर अदर टीम्स, ठीक है. तो यू वुड फाइंड दीज कॉन्टेस्ट बैक इन दिस, एंड उस पर बहुत अच्छे पढ़ाते हैं, डायरेक्ट रीप कलेजी हो गया, डिजिट डीपी भी था, आहो कुरासिक हो गया, इस टाइप के अच्छे अच्छे लाइक तुम्हें लाइक आइडियाज तुम्हें इसमें दिख जाएंगे, ठीक है. दिस दिस वेयर कॉन्टेस्ट कॉल्ड, पता नहीं कहाँ है यार ये सब, यही है क्या, ये जो डिजिट डीपी है, सॉरी, मतलब वही है कि ये सब जो कॉन्टेस्ट जिसमें आते थे, आई डोंट हैव द लाइक कॉन्टेस्ट का लिंक समहाउ. प्रिपरेटरी सीरीज सर्च करना, लेट मी सी इफ दिस लिंक वर्क्स. यस, तो जैसे एसीएम, एसीएम आईसीबीसी प्रिपरेटरी सीरीज, राइट, दिस वाज लाइक सेट बाय अपोकलिप्स टीम. तो देयर आर 12 कॉन्टेस्ट एंड देन देयर वर 9 टीम्स. दिस यूज्ड टू हैपन बैक इन 2000, कब था ये डेट मुझे दिख नहीं रहा है, कहीं तो भी था, बट दिस वाज लाइक 2016 में हुआ था, बहुत दिन पहले, ठीक है, 2016 में हुआ था. उस बार जो टीम्स वर्ल्ड फाइनल्स जा रही थी, दे प्रैक्टिस्ड ऑन इट. दीज आर फेयरली गुड क्वेश्चंस इफ यू वॉन्ट टू प्रैक्टिस इन टीम रीजनल लेवल का. इनफैक्ट जो यहाँ पर सिलेक्ट हुए ना, दीज आर पीपल्स हु क्रिएट वर्ल्ड फाइनल, हु क्रिएट इंडियन रीजनल्स एज वेल. मतलब जैसे मेरा जो सीनियर था, ही सेट अ क्वेश्चन इन वन ऑफ माई रीजन्स, क्योंकि वो वर्ल्ड फाइनल्स था, ठीक है. तो ही लेटर ऑन टोल्ड मी कि अच्छा विवेक, अच्छा तुम लोगों से वो सॉल्व हुआ था क्या, अच्छा वो मैंने सेट किया था ऐसे करके. तो आई लाइक कि अच्छा पहले बताते, हम लोग से नहीं हुआ था वो क्वेश्चन सॉल्व, ठीक है. मैं फिर वही था कि ऐसे सेट करते हैं, इंडियन सेटर्स को हायर होते, इंडियन सेटर्स को हायर किया जाता है, लॉट ऑफ प्लस बाहर से भी लाए जाते हैं सेटर्स, ऐसा नहीं है. एंड देन मुझे लगता है अमृतापुर में बाहर से ज्यादा लाए जाते हैं, बाकी जगह पे इंडियन सेटर्स रहते हैं काफी सारे. तो जैसे आई डोंट नो इफ यू नो पीपल नेम, बट दोज हु हैव बीन वर्ल्ड फाइनल्स, दे गेट अ कॉल कि कैन यू कम एंड सेट क्वेश्चंस लेटर, जब तुम कॉन्फ्रेंस करके आ जाते हो उसके बाद. तो आई डोंट नो, मुझे अभी कुछ आया था लास्ट ईयर इन्वाइट आया था, आई डिडंट सेट एनी क्वेश्चन, बट जनरली पीपल हु क्वालिफाइड वर्ल्ड फाइनल्स डू गेट इनवाइट्स टू क्रिएट क्वेश्चंस इन ऑनलाइन राउंड्स एंड रीजनल्स. तो तुम्हें ऐसे आइडियाज क्या पता दिख जाए, क्योंकि उन्होंने भी कभी सॉल्व कर रखा है. आई फील एनीबडी इज क्रिएटेड आउट ऑफ देयर व्हाट क्वेश्चंस, हर बंदा अपने, मतलब उसने जो क्वेश्चन सेट सॉल्व किया टू सम डिग्री दे आर लाइक अ फंक्शन ऑफ दैट, कि तुमने क्या क्या इंक्लाइंड आइडियाज देख रखा है, राइट. तो आई यूज टू प्रैक्टिस एट द स्टार्ट लाइक दिस, मैं जतिन यादव का फॉलो करता था, आई यूज टू लाइक सी उसके, उसने क्या क्वेश्चन सॉल्व कर रखा है. यूज अर्ली फर्स्ट सेकंड ईयर में उसने स्पॉट्स पे बहुत सॉल्व किया था, तो आई सॉल्व अराउंड 200 प्रॉब्लम्स उसका देख देख के, कि यही सब क्वेश्चन मैं सॉल्व करूंगा बैठ के. उसने बहुत अच्छे अच्छे मैथ्स क्वेश्चन सॉल्व कर रखे थे, तो और जो मुझसे होते भी नहीं थे, पता नहीं, उसका मैथ्स बहुत अच्छा था जेई के टाइम से ही शायद, बट मतलब मैंने उसका बैठ के काफी सारे सॉल्व किए थे. तो दीज थिंग्स यू कैन काइंड ऑफ कॉपी एज मच एज पॉसिबल, राइट. तो प्रिपरेटरी सीरीज बस सर्च करें, तो मैं बहुत सारे सीरीज के मिल जाएंगे लिंक्स, आई विल सेंड यू वन सो दैट यू कैन सर्च मोर ऑन दिस. मतलब इसका कोई शायद कॉमन शीट नहीं है जितना मुझे याद आ रहा है, यू कैन चेक अ लिटिल बिट मोर, बट आई थिंक कोड सेफ आईपीसी 2015, आई थिंक ये होगा, ये राइट, दिस लिंक वुड बी बेटर. इस पे क्या सारे टीम्स के नाम है, इसमें सारे नहीं है यार, इसमें उन्होंने लिंक्स ठीक से ऐड नहीं किए थे बाद में, तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि तुम अलग अलग, मतलब ऐसे देखो यहाँ पर इतने सारे टीम, 9 कॉन्टेस्ट है, ठीक है, तो ये 9 कॉन्टेस्ट तुम ढूंढ ढूंढ के कर सकते हो.
जैसे उनका जैसे अलग अलग कॉन्टेस्ट हुआ था वर्ल्ड फाइनल्स की टीम्स, दिस वॉज रियली गुड. उसके बाद कभी हुआ ही नहीं, आई विश टू थिंक कभी हो, बट इट्स वेरी डिफिकल्ट टू कंडक्ट दिस टू सम डिग्री प्रॉपर एट दिस लेवल. प्रॉब्लम सेटिंग करना सिर्फ वर्ल्ड फाइनल्स टीम्स के लिए इज डिफिकल्ट, दैट्स इट. ठीक है, तो दिस इज अनदर रिसोर्स दैट यू कैन फॉलो फॉर प्रैक्टिस. आई थिंक दैट वुड बी ऑल फ्रॉम माई साइड. इससे ज्यादा अगर इससे ज्यादा रिसोर्स तुम्हें कुछ अभी हेल्प नहीं कर पाएगी, टाइम ओवर टाइम भी तुम इससे ज्यादा नहीं सॉल्व कर पाओगे ओवर पूरे कॉलेज ईयर्स भी. वो तुम्हें 1000 क्वेश्चन दिखाया ना मैंने, वो उतने थोड़ी सॉल्व कर लोगे तुम. कर लिया तो बहुत अच्छी बात है, कर भी सकते हो, क्या पता. आई वुड बी हैप्पी टू बी प्रूव्ड रॉन्ग ओवर हियर. तो वैसे अगर आप रॉन्ग प्रूव हो गए तो आपको इंडिया का कोई नया नंबर 1 मिल जाएगा फिर। हाँ मेरे ख्याल से दैट विल बी ट्रू, क्योंकि उसके बियॉन्ड मैं नहीं अज्यूम कर सकता कि कुछ बन रहा है या कुछ आ रहा है. बट अगेन उसको भी करना, इट विल टेक यू. द रीजन वाई आफ्टर सर्टेन पॉइंट इन टाइम वो बहुत डिफिकल्ट हो जाता है इज बिकॉज एवरी प्रॉब्लम स्टार्ट्स टेकिंग 1.5 2 आवर्स एट द डिफिकल्टी रेंज. मतलब अगर तुम अभी भी जाओ कोड फोर्सेस पे, इवन इफ यू आर वर्ल्ड फाइनलिस्ट, तुम 2700 2800 के क्वेश्चन सॉल्व करो लेट्स सपोज, तो तुम्हें उसमें भी अगर तुम सोच रहे हो और कर रहे हो कोड भी कर रहे हो, तो भी इट विल टेक यू मोर देन 1 to 2 आवर्स एटलीस्ट. लाइक ऐसे लग जाता है टाइम अच्छे से अगर तुम नया कुछ टेक्निक सीख रहे हो, तो देन इट बिकम्स फेयरली डिफिकल्ट टू कीप ग्रोइंग एट दैट पेस, है ना. उसके बाद जब तुम एक सारे मेन टॉपिक्स कवर कर चुके हो, एंड देन उसके बाद स्लो ग्रोथ बहुत स्लो होता है, तो देन इट बिकम्स काउंटर इंट्यूटिव कि एक बार तुम्हारा वर्ल्ड फाइनल्स हो गया है, डू यू वॉन्ट टू कीप कंटिन्यूइंग डूइंग दिस मच ऑफ हार्ड वर्क ऑन वन थिंग, और यू कैन इम्प्रूव ऑन अदर थिंग्स अदर एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ. तो देन पीपल स्विच मोस्टली, दैट दैट्स वॉट हैपन्स, है ना. बट लाइक इफ समबडी इज विलिंग टू पुट इन दिस मच एफर्ट, दे कैन डेफिनेटली बी इंडिया वन मे बी. वो सब कोर्ट शिप का जो लाइक वो है ब्रेक करते फॉर श्योर. आई वुड बी हैप्पी टू सी पीपल ब्रेकिंग दैट रैंक रिकॉर्ड्स ऑफ 12 18 जो भी था. गो फॉर गोल्ड, देयर इज अ इनिशिएटिव बाय कोर्ट शिप, राइट. आई डोंट नो इफ दे कंटिन्यू नाउ और नॉट, बट दिस वाज रियली गुड इनिशिएटिव. ठीक है, आई थिंक प्रॉब्लम बहुत ये रिसोर्स है बता कि दिया. प्रॉब्लम ये है कि जितना टाइम 0 से 2100 तक पहुंचने में लगता है उससे ज्यादा मेहनत और टाइम 2100 से 2400 पहुंचने में लगता है। बहुत ज्यादा लगता है, करेक्ट. मतलब तुम बहुत, मतलब एवरी फेज आई थिंक हैज इट्स ओन स्टेगनेंसी. मतलब तुम वहां रुकोगे बहुत देर तक, ऐसे 1600 में रुकोगे, 1200 में रुकोगे, ऊपर जाके 1800 में रुकोगे, फिर 2100 में रुकोगे, फिर 2300 2400 में रुकोगे, ऐसे हर जगह पे थोड़े दिन रुकना पड़ता है बैठ के. उसके बाद यू ग्रो टू द नेक्स्ट स्टेज, क्योंकि तुम उस टॉपिक उस रेंज के सारे क्वेश्चन फिर सॉल्व कर रहे होते हो कि तुमसे कंफर्टेबली सॉल्व होता, अब तुम अगले वाले में जाओगे, तो इट टेक्स टाइम ओवर देयर. तो भी उस पर तुम लोग को प्रैक्टिस करना पड़ेगा. भाई 1 month लेफ्ट फॉर प्रीलिम्स, व्हाट शुड बी डेली रूटीन फ्रॉम वेकिंग अप टू स्लीप. चलो ये अच्छा क्वेश्चन है. जस्ट डू यू वॉन्ट टू शेयर योर लाइक हाउ डिड यू डू डिड इट इन इन योर. आई डोंट वॉन्ट, अच्छा मतलब स्लीपिंग शेड्यूल तो नहीं शेयर करना चाहूंगा अच्छा ठीक है, कर सकता हूँ. आई थिंक बट मैंने तो इन बहुत ही जनरल गंदा, मैं भी अपने कॉलेज में जब था तब मैंने आईसीपीसी के लिए तो कुछ मैं सभी कर रखा था मेरे ख्याल से. अभी का मत बताओ, पहले का, जो हाँ कॉलेज में जब कर रहे थे, जब आईसीपीसी के लिए प्रिपेयर कर रहे थे लेट्स सपोज, तो कैसे कर रहे थे. अच्छा हाँ ठीक है। तो ऐसा था कि लाइक एक तो ये होता है कि जो रीजनल होते हैं वो किस टाइम पे होता है वो देखना बहुत जरूरी है। तो देखोगे तो 10 AM to 3 PM 2 PM होते हैं मोस्टली। तो हमने थोड़ा ये रूटीन बनाया था कि उस टाइम के ड्यूरिंग थोड़ा प्रॉब्लम सॉल्विंग ज्यादा करेंगे तो हमारा दिमाग उस टाइम पे ज्यादा एक्टिवली चलेगा। तो आई वुड सजेस्ट कि उस टाइम पे आप अगर एक बार अपनी रूटीन बना लो ज्यादा प्रॉब्लम सॉल्विंग करने की तो दैट वुड बी रियली बेनिफिशियल फॉर यू। और उसके अलावा लाइक नॉर्मली क्या रूटीन रहती है प्रॉब्लम सॉल्विंग की, देखो जब मैं ग्राइंड जब मैं मुझे ग्राइंड करना होता है मैं क्या करता हूँ लाइक कोड फोर्सेस पे, जैसे मान लो मेरी रेटिंग अगर 2100 है तो ऑफ कोर्स मैं क्या प्रैक्टिस करूंगा, 2200 2300 रेटिंग के प्रॉब्लम सॉल्व करूंगा। तो जब मुझे ग्राइंड करना है तो मैंने क्या किया था लाइक 2000 ने शुरू किया था 2000 से। तो मैंने मैंने सोचा कि 100 प्रॉब्लम मुझे 2000 के लगाने हैं और रोज के 7 8 प्रॉब्लम लगाऊंगा। तो मेरी रेटिंग थी 2000 से ऊपर ही थी, मैं मास्टर पहले बन चुका था बट थोड़ी गिर गई थी 2000 के थोड़ा ऊपर थी। तो मुझे थोड़ा ग्राइंड करना था ताकि एक स्टेबल 2100 रेटेड कोडर बन जाऊं। तो मैंने 2000 रेटिंग के 15 दिन में 100 प्रॉब्लम लगा लिए थे, रोज साथ साथ लगाता था। इवन इफ इट वुड टेक मी 7 to 8 आवर्स पर डे मैं लगाता था, क्योंकि मैंने मैंने एक टारगेट सेट कर लिया ना, गोल सेट कर लिया तो मैं वो फॉलो करता था। द थिंग इज मैंने जो अच्छी मेहनत की वो 15 दिन में कर ली, इवन इफ मैंने 2 3 महीने से कुछ नहीं किया 15 दिन में इतनी मेहनत कर ली कि इतनी सफिशिएंट कर ली कि मैं अब अच्छे से कर पा रहा हूँ प्रॉब्लम्स, तो इसमें कोई बुराई नहीं है। सिमिलरली फिर मैंने 2100 को ग्राइंड किया, 100 प्रॉब्लम लगाया, वो मैंने 20 25 दिन में लगाए, शायद 25 दिन लग गए थे उसमें। तो वो भी मैं ट्राई करता था रोज 3 या 5 प्रॉब्लम्स तो लगाऊं। तो
मेरे ख्याल से आपके दिमाग में ये आइडिया होना चाहिए कि आप एक टारगेट सेट कर लो कि कोडफोर्सेस इज अ रियली गुड प्लेटफॉर्म दैट यू नो, तो एक रेटिंग पकड़ लो उस पर ग्राइंड करते रहो। एक्चुअली उत्कर्ष गुप्ता का ही आइडिया थोड़ा, कि उसने बोला था कि मैंने 2400 तक वो कैसे पहुंचा, वो सिर्फ प्रॉब्लम्स पकड़ के ग्राइंड करता था, 100 प्रॉब्लम्स हर एक रेटिंग का लगाए और पहुंच गया 2400। तो ये आइडिया था मुझे, या मेरे सीनियर ने बताया था कि ऐसा कर सकता है। मैंने पूछा था कि मुझे IIM तक पहुंचना है तो क्या करूं, तो उन्होंने यही बताया था कि 2300 तक भी 100 100 प्रॉब्लम्स कर लेगा तो दैट वुड बी सफिशियंट, 2300 2400। तो दैट्स व्हाट आई वुड सजेस्ट यू टू ग्रो। एब्सोल्युटली, मतलब मेरे ख्याल से तुम अगर लाइक इतना टाइम, अगर इतने क्वेश्चंस कर लो तो आई एम प्रीटी श्योर यू विल ग्रो टू दैट लेवल, क्योंकि अगर लाइक मेन वही है कि नंबर ऑफ उस लेवल के तुम्हें क्वेश्चंस कंफर्टेबल तुम्हें उसमें होना पड़ेगा, तो उतने नंबर क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ेंगे एटलीस्ट. मेरे को तो मतलब प्रैक्टिस के टाइम पे मैं कैसे रखता था मेरे को याद नहीं है, बट लाइक ड्यूरिंग ICBC हमारे टाइम पे क्या होता था, दिसंबर में होता था. तो वट वी यूज टू डू कि हमारा जो वो ऑटम सेमेस्टर होता था, मतलब जो सेप्टेम्बर मतलब अगस्त से लेकर के जो लाइक नवंबर तक का जो सेमेस्टर होता था, दैट इज समथिंग वी यूज टू प्रैक्टिस फॉर ICBC. अगला सेमेस्टर में हम लोग उतना मतलब बस कॉन्टेस्ट देते थे, इतना ICBC के लिए प्रिपेयर नहीं करते थे अलग से, मतलब कुछ ज्यादा सीपी नहीं करते थे, थोड़ा डेव वेव या कुछ अगर इंटर्नशिप ढूंढना है इस टाइप की चीजें लग जाता था थोड़ा सा. तो माई रूटीन ड्यूरिंग दैट टाइम वॉज अ लिटिल लाइक ऐसे कि सीधा शाम को 4 बजे उठा, ठीक है, तो हमारे वहाँ पर सब्सिडाइज CCD आता है, तो हम वहाँ जाते थे कुछ खा के आते थे. दिस वॉज आफ्टर एक छोटा सा इंटर्न मिल गया था, तो थोड़े पैसे थे तो हम लोग थोड़ा मतलब बस वहाँ पर 50% डिस्काउंट मिल जाता था हमें कैंपस में. तो फिर वहाँ खा के आया, फिर हम लोग लैब में गए, देन वी यूज टू गिव कॉन्टेस्ट फॉर लाइक 3 4 5 आवर्स, जितने मतलब एक जिम का कॉन्टेस्ट उठाया, टीम में सॉल्व किया, फिर हम लोग वापस निकले, एक मैगी वगैरह खाया, फिर रूम पे गए, क्वेश्चंस डिस्कस किए, क्या प्रैक्टिस कर रहे हैं वो देखे, फिर इंडिविजुअल प्रैक्टिस किए, फिर सुबह 7 बजे सोने चले गए. दिस वॉज अ प्रैक्टिस, दिस वॉज अ प्रैक्टिस और रूटीन फॉर ऑलमोस्ट कितना, हर 2 साल बैक टू बैक जब ICBC दिए थे दोनों के पहले 2 3 मंथ तक. एंड प्लीज मत पूछना कि कॉलेज को क्या करते थे, नहीं जाता था भाई, कुछ जुगाड़ करता था और कुछ नहीं, ठीक है, जो भी करके प्रॉक्सी वॉक्सी जैसे भी, ठीक है, जुगाड़ करते थे बस, ठीक है, जाना पड़ता था किसी किसी में जाके, कॉलेज में जाके सो जाता था क्लास में जाके मैं, ठीक है. तो यही सीन था मेरा, तो एटलीस्ट आई थिंक दैट हेल्प प्रीटी मच, मतलब वो जो एक जोन आ जाता है कि अब बार बार हर दिन हमारा ये ड्रिल है, 2 महीने करते थे हम लोग साल में 2 3 महीने, बट उस 2 3 महीने में बहुत ग्रो करते थे ऐसे फटफट करके ज्यादा करके. दैट वाज द वे वी वर्क्ड. और वैसे उसके पहले फर्स्ट ईयर में क्या देता, आई थिंक मैंने इसी चीज़ ये यूट्यूब पे बता रखी है बहुत सारी ऐसी स्टोरीज, बट आई थिंक अभी के लिए मैं इतने ही में आई थिंक क्लोज करना चाहूंगा, क्योंकि ऑलरेडी हम लोगों ने काफी सारे पॉइंट्स कवर कर लिए हैं, एंड आई थिंक जो तुम्हारे लिए रेलेवेंट है वो तुम्हें दिख गया होगा अब तक कि क्या क्या चीजें करनी है, राइट. आप क्विकली लेट्स गो थ्रू एनी अदर क्वेश्चन जो हमारे डॉक में, नहीं तो फिर हम लोग ओपन करते हैं इफ एनीबडी वॉन्ट्स टू आस्क एनी क्वेश्चन बियॉन्ड दिस. चैट में एक और क्वेश्चन है कि कैन यू गिव सम लिस्ट ऑफ व्हाट गारंटीड क्वेश्चंस कम फॉर प्रीलिम और व्हाट टाइप ऑफ टॉपिक्स कम। तो उसके बाद एक और है कि थर्ड और फोर्थ क्वेश्चन कोड फोर्सेस में कितने रेटिंग का होते हैं। तो इसका अलग से हम सेशन करने वाले हैं एक्चुअली थर्ड डे पर। मैं सारे आपको प्रीवियस ईयर के सारे जो प्रीलिम्स एंड रीजनल्स है उसके गो थ्रू करूंगा एंड आपसे लाइक अप्रोच डिस्कस करूंगा, और उसके अलावा मैं रेटिंग भी डिस्कस करूंगा कि किस टॉपिक के प्रॉब्लम्स आते हैं और किस डिफिकल्टी के आते हैं, तो वो वहां पर कवर हो जाएगा। क्योंकि अभी मैं बताने बैठूंगा इट वुड टेक मी सम टाइम टू एनालाइज ऑल्सो एंड लाइक काफी वास्ट होता है, लाइक काफी सब्जेक्टिव आंसर है इसका, तो वी वुड कवर दैट इन दैट सेशन। गॉट. सी एफ प्रोफाइल आज नहीं, सी एफ प्रोफाइल अभी रहने दो, बट हाँ लाइक जसकरण का वो सेशन पक्के से अटेंड करना, ही इज गोना लुक एट लॉट ऑफ क्वेश्चंस, मतलब बेसिकली गोइंग थ्रू लिस्ट एंड कि क्या क्या आया है, तो फ्रॉम देयर ओनली यू कैन बिल्ड द ग्राफ की अच्छा ये टॉपिक बहुत बार दिख रहा है मुझे, तो यू कैन प्रैक्टिस दैट, राइट. हाउ वाज द टीम स्ट्रेटजी ऑल यूज्ड वंस ऑलवेज सॉल्व क्वेश्चन, नहीं, स्प्लिट इनिशियली, मतलब आई थिंक स्प्लिट करके देखते होगे, जब क्वेश्चन आया संग संग तो एवरीबॉडी सीज इंडिविजुअली अपने अपने क्वेश्चन देख रहे हैं, कभी हम लोग तो ऐसे करते हैं कि तू ऊपर से देख मैं नीचे से देखता हूँ, कुछ भी स्टार्ट करो ऐसे, एंड देन थोड़ी देर बाद लीडर बोर्ड पे यू कैन सी कि किसने क्या सॉल्व किया है, तो समझ आता है कि हाँ ये 2 क्वेश्चन शायद सॉल्वेबल है तो उस पर चले जाओ एंड स्टफ लाइक दैट. आई थिंक इस जसकरण पे यू हैव थोड़ा टू ऐड. डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं हम ओके ओके वैसे बाद ठीक में। है, हाँ जी ठीक है, कूल. आई थिंक एडवांस क्वेश्चन सब प्रैक्टिस तो बता ही दिया, डिवाइडिंग प्रिपरेशन, आई थिंक डिवाइडिंग तो यार मैंने तो ऐसे ही करा था कि जो जिसमें मैं पहले से अच्छा हूँ वो ले उठा लो जिसको जो उठाना है. तुम्हें पता ही होता है कि फेयरली किसमें कितना डेप्थ है, मतलब DP इज लाइक अ फेयरली बिग टॉपिक, फिर जैसे ग्राफ इज अ फेयरली बिग टॉपिक टॉपिक इन इटसेल्फ, हार्डर क्वेश्चंस के बारे में सोच रहा हूँ, फिर जैसे डेटा स्ट्रक्चर इज अ फेयरली बिग रेलम इन इटसेल्फ, मैथ्स नंबर थ्योरी इज लाइक फेयरली बिग इन इट्स रेलम,
फिर स्ट्रिंग्स इज फेयरली बिग इन इट्स, ऐसे अलग अलग टॉपिक्स है. तो लाइक जिसका जो मैच है अपने टीम में बात करो एंड डिवाइड करो आपस में कि विच वन वर्क्स फॉर होम, एंड दैट इज द वे यू कैन डिवाइड. एंड आई थिंक दैट्स हाउ इट शुड बी. इफ जस्ट करंट यू वांट टू ऐड समथिंग और क्या डिवाइड कुछ करते हो अब तो कैसे? एक कंस्ट्रक्टिव भी आ ही गया टॉपिक बड़ा। हाँ, वो तो मतलब उसपे क्या ही डिवाइड, उसमें प्रैक्टिस तुम कैसे डिवाइड करोगे कि तू कंस्ट्रक्टिव करेगा, ऐसे करके कुछ डिवाइड करते हो क्या? वैसे होता है एक जन बोलते कि एक जन टीम में अच्छा है उसकी मतलब इसको देना है. एक्चुअली मेरे साथ होता था कि मैं कंस्ट्रक्टिव में थोड़ा अच्छा हूँ तो गॉट मैं इट कंस्ट्रक्टिव का ले लेता था कि गॉट इट, मेक सेंस. जैसे मेरी टीम में मतलब शुभम जैसे तुम कंस्ट्रक्टिव लोग अच्छा ग्राफ है तो डिफे। समझ गया. नहीं ऐसे ऐसे ही करो यार, मतलब जो जिसमें अच्छा है उसको वो दो और उसको बोलो और इम्प्रूव करे, क्योंकि वही है कि इट्स अ कंपटीशन विद अदर टीम्स एज वेल. जब मतलब रीजनल्स एशिया वेस्ट में, तो तुम्हें हर टॉपिक पे अच्छा होना पड़ेगा टू कम्पीट विद देम. तो सम अगर टीम में एक बंदे भी टॉपिक में अच्छा है तो ही विल बी एबल टू सॉल्व दैट क्वेश्चन. तो तुम्हें बस सॉल्व करना है, डजंट मैटर कि किससे सॉल्व हो रहा है ना. ये थोड़ी है कि भाई तू अच्छा है पर मेरे को भी इसमें इम्प्रूव करना है तो मैं ये ले लेता हूँ टॉपिक, ऐसे ये सब मत करना बैठ के आईसीबीसी में. ठीक है बाद में कर लेना भले कि यार चल तूने आईसीबीसी के लिए सब पढ़ा था सिखा दे मेरे को, ये कर सकते हो. बट आईसीबीसी में ये नहीं कि पता नहीं, मैंने सुना है ऐसे भी, एक जूनियर को बता रहा था कि उसमें उसके टीम में एक बंदा ऐसा है वो सोचता है कि यार नहीं ये भी सीख, मेरे को भी ये टॉपिक सीखना है, मेरे को भी टॉपिक सीखना है. भाई आईसीबीसी में इट्स अ कोलाबोरेटिव गेम है ना, तो कोलाबोरेट करना है, ये नहीं कि अच्छा मुझे इम्प्रूव करना है. ठीक है वो एक आई वाला चीज छोड़ना पड़ेगा तुम्हें कि यार मैं नहीं, देयर हैज टू बी द टीम. और थोड़ा ऐसा भी होता है कि एक बंदा ज्यादा इम्प्लीमेंटेशन में अच्छा होता है तो वो कोड लिख देता है, आइडिया कोई सोच लेता है, तो परफेक्ट दैट करेक्ट. इज ऑल्सो गुड। जैसे जैसे हमारी टीम में शुभम का जैसे स्पीड 110 ऐसे इस टाइप का है, हम मैं तो 40-50 नॉर्मल टाइप करने वाला इंसान हूँ. ठीक है तो शुभम जैसे हमें सारे टेम्पलेट वगैरह उसे पकड़ा देते, शुभम तू सब टाइप कर, सभी सारे आया भाई तू टाइप कर फिर मैं कोड लिखूंगा उसके बाद का, तो इस टाइप का हो गया. तो दैट इज वॉट आई थिंक ऑल्सो वर्क फेयरली वेल. तो मैंने क्वेश्चन देखा था कि कुछ था कि हमें एडिटर में लिखने में दिक्कत आ रही थी हाँ शायद, बहुत आई थिंक एडिटर। अभी तो तुम लोग अपने पीसी पे पोर्ट करते हो ना, एटलीस्ट फॉर द ऑनलाइन प्रिलिमिनरी राउंड. हाँ उसमें तो अपने पीसी में ही होता है बट रीजनल में लोगों को दिक्कत आती है सेटअप ओके करने में। तो यार सेटअप सीख के जाओ, एक यूट्यूब वीडियो देख लो भाई, हाँ ना, इतना मतलब सारे कंटेंट होता एडिटर्स है। सबलाइम नहीं, मतलब क्या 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 अवेलेबल रहता है लास्ट ईयर का मुझे आइडिया नहीं है, मतलब लास्ट ईयर के सरफेस वीएस का. कोड ही, वीएस कोड रहते, सबलाइन शायद नहीं रहते, वीएस कोड रहते। नहीं वीएस कोड में बहुत सिंपल सेटअप है तुम्हें. नहीं मैं तो बोलूंगा तुम्हें टर्मिनल पे कमांड चलाना आना चाहिए, मतलब एक जी प्लस प्लस वो एक एक लाइन लिखना होता है, दूसरा लाइन लिखना होता है, दो लाइन का कमांड है. अगर तुम ये नहीं लिख के ले जा पा रहे हो डॉक में और या फिर याद करके, आइडली याद ही होना चाहिए, नहीं भी हो रहा है तो डॉक में लिख के लेके जाओ, बट दो लाइन का कमांड तुमसे यूज होना चाहिए तुम्हें. प्लीज डोंट रिलाई ऑन कि मैं बटन प्रेस करूंगा तो उससे रन होगा, ये सब मत करो बैठ के वीएस कोड में. यू शुड बी एबल टू रन टर्मिनल एंड उससे तुम कुछ भी बना सकते हो, मतलब कुछ भी कर सकते हो बेसिकली. तो दो कमांड रन करना सीख जाओ. सबलाइम रहता है उबंटू बोल्स राइट, सबलाइम मैं तो सबलाइम यूज करता था अपने टाइम पे, बट देन नाउ आई हैव स्विच टू वीएस कोड, क्योंकि अब मैं थोड़ा डेवलपमेंट वाले काम भी करता हूँ, ये चीजें करता हूँ, तो ओवरऑल मेरा एक्सपीरियंस पे शिफ्ट हो गया है. हाउ डू यू मेक चीट शीट फॉर ओरिजिनल्स, ये सब जसकरण बता रहा है जैसे अपने चीट शीट वगैरह शेयर कर रहा है. शीट नहीं मतलब वो आइडिया बता रहे कैसे कैसे शेयर करेगा, एंड ही विल शो यू आई थिंक एग्जांपल्स ऑफ हाउ टू मेक शीट्स एंड स्टफ. देयर आर वो सर्टेन कवर हो जाएगा रूल्स. सेशन में। हाँ हाँ राइट. मैं पिछली बार लॉन्ग लॉन्ग की वजह से एक भी कोड नहीं चला, सारे टीएली. अच्छा यार ये तो सीपी वाले कॉमन मिस्टेक्स है कि लॉन्ग लॉन्ग करना है कोड में वेरिएबल्स. अच्छा टीएली दे दिया, अरे ओके नहीं नहीं समझ गया. अरे ये आपको बता दूं, पिछली बार आपको अगर पता हो मथुरा रीजन में क्या हुआ था प्रीलिम्स में, नहीं बताओ. एक्चुअली बहुत ही वाहियात। देखो सेटअप का अमृतापुरी तो बिल्कुल सही था जैसे नॉर्मली प्रीलिम्स होता है, कोड ड्रिल्स करा तो दे नो द स्टैंडर्ड. बट मथुरा प्रीलिम्स का स्टैंडर्ड इस बार कुछ ज्यादा ही गिर गया था। प्रॉब्लम बहुत इजी थे, चार प्रॉब्लम्स थे सिर्फ, बहुत इजी थे, बट ऐसा था किसी में भूल भूल करोगे तो नहीं आएगा टीएलई, इंट करोगे तो आएगा, लॉन्ग लॉन्ग करोगे तो आएगा, इंट करोगे नहीं आएगा। तो द थिंग इज बहुत ही रैंडम रैंक्स आए टीम्स के एंड ओके इट वाज नॉट रियली टू चेक द लाइक अंडरस्टैंडिंग ऑफ पीपल, रेदर इट वाज समथिंग रियली रैंडम। सो मैं ये कहूंगा कि इस बार ऐसा नहीं होगा, पिछली बार शायद उन्होंने पता नहीं क्यों दो ही रीजनल हुए थे एक तो, और जल्दबाजी में बना दिया होगा, बट इस साल ऐसा नहीं होगा मैं कह सकता हूँ ऐसा। तो और वो स्टैंडर्ड मैच नहीं कर रहा था ऑब्वियसली, पिछले साल का जो इस साल का जो प्रीलिम था जनवरी में स्टैंडर्ड मैच नहीं कर रहा था, तो उसको देखकर कुछ मत सोचो।
दैट इज नॉट गोइंग टू हैपन अगेन. हाँ मतलब आई थिंक हर रीजन में नीचे में थोड़े क्वेश्चन तो रहते ही है जो मतलब इतने इजीली ना बन जाए, मतलब अगर ऐसा नहीं था तो फिर तो गड़बड़ है। ऐसा नहीं था, वो ऐसा था 1 घंटे में 4 प्रॉब्लम हो रहे थे लोगों से. ओके गॉट इट। मतलब आई रिमेम्बर समवन टू सी सी एफ। हाँ तो इजी था एंडेल में सारा, तो टीली होता है, दिस इज अ कुछ वेरी ऐसा कॉमन डिफिकल्ट इशू। प्रॉब्लम नहीं था. अच्छा ओके तो हाँ वो था. बहुत स्टैंडर्ड इशू है, मतलब दीज थिंग्स, ये सब और ऑप्टिमाइजेशन शायद तुम्हें पता लास्ट होना में चाहिए जाएगा. यार। आई थिंक दीज ऑप्टिमाइजेशन यू गाइज शुड नो ओवर टाइम कि यार टीली आ रहा है तो हाउ टू ऑप्टिमाइज माई कोड, एंडल को स्लैश एंड करना है, लॉन्ग लॉन्ग को एंड करना है, ये सब चीजें तुम्हें पता होनी चाहिए चीजों के बारे में। तो दैट इज समथिंग यू गाइज आइडियली शुड लर्न ओवर टाइम बाई डूइंग सीपी कि कंप्रेस कैसे करते हैं। ये सब चीज मैंने तो दैट इज पॉज से सीखा था, उसमें बहुत गंदे कंस्ट्रेंट होते थे तो उसमें यू हैव टू स्क्वीज इन सब चीजों को इधर उधर करके, तो आई लर्न अ लॉट ओवर देयर। राइट ठीक है, आई थिंक वी हैव कवर्ड ऑलमोस्ट ऑल द टॉपिक्स विच वी हैड थॉट। अगर कुछ और क्वेश्चन है तो बता दो, विल टेक 10 मोर मिनट्स एंड आंसर एनी क्वेश्चन दैट यू गाइज माइट हैव इन माइंड। बट आई होप तुम लोगों को काफी सारे लाइक ऐसे अच्छे पॉइंटर्स मिले हो कि ये करना है, ये देखना है, ये चीजें देख करनी है एंड स्टफ लाइक दैट। बिकॉज आई फील एटलीस्ट मेरे को भी ऐसे बहुत चीजें समझ में आई कि अभी कैसा चल रहा है सिनारियो, लाइक आई हैव गिवन 3 ईयर्स बैक, राइट चीजें काफी चेंज भी हो गई है। आई डिड सी क्वेश्चन बट मैंने ये सब नहीं सुना था कि एग्जैक्टली उधर क्या हुआ एंड लाइक ये ऐसी चीजें हुई है, तो ये चीजें के बारे में अपडेटेड नहीं था, तो दैट इज ऑल्सो देयर। बट देन हाँ ठीक है, दिस इज थिंग्स दैट हैपन। जो भी है तुम्हें सिलेक्ट तो होना पड़ेगा जैसा भी आया क्वेश्चन। हमारे साथ पिछली बार एक्चुअली ये जनवरी में ही हुआ. हमें लाइक हमारे साथ भी एक चीज बुरी हुई कि हमें लगा कि 3 रीजनल आएंगे पर 2 ही आए. हमने एक में रजिस्टर किया, एक के लिए छोड़ दिया कि एक बाद में आने वाला उसमें कर देंगे, बट आया ही. तो हम ओ डैम और उसकी डेट निकल गई दूसरे वाले की, तो हमने एक में ही किया. पता ही नहीं चला हमें, मतलब पता नहीं चला क्या, उन्होंने लाइक कुछ बताया ही नहीं कि इस बार 3 होने वाला है 2 होने वाला है. तो बहुत बड़ा इशू था. लोगों ने तो कर दिया था सेकंड के लिए, हमने कहा कि नहीं हम थर्ड के लिए वेट करेंगे, उसमें अच्छा रैंक लाएंगे, उसमें बेटर चांस है. क्योंकि ऐसा होगा रिजर्व कि काफी टीम कंपटीशन सेकंड में कर चुकी होंगी, तो थर्ड में कम टीम बचेंगी तो ज्यादा अच्छा चांस है फर्स्ट रैंक आने का. तो हमने उस पर छोड़ दिया था, बट हमारी किस्मत अच्छी नहीं थी. ये भी रीजनल हुआ, बट द थिंग इज हम जो जिसमें हो उसमें हम फर्स्ट रैंक ले आए, तो उसी में कर दिया क्रैक. नाइस गुड गुड, नहीं सही है, ये चीज सही है। आई थिंक तुम लोग तब तक प्रिपेयर्ड थे, मतलब ऐसे मतलब मेरे ख्याल से छोड़ना नहीं चाहिए, अगर अभी तो 3 जैसे डिक्लेयर हो गए तो दैट इज गुड। बट वही है कि ज्यादा ऑप्टिमिस्टिक मत रहो, उल्टा कैंसिल हो जाता है कभी कभी, मतलब कैंसिल भी हो सकता है बिकॉज डिफिकल्ट टू हैंडल रीजनल्स फॉर सम न्यू कॉलेजेस, कि पहली बार कराने से आईसीबीसी अमृतापुरी हमेशा से करा रहा है तो फॉर देम इट्स फेयरली इजी, बट नए लोगों के लिए तो यार एक आईसीबीसी कंडक्ट कराना इज लाइक बहुत डिफिकल्ट, मतलब अच्छे से कराना इज फेयरली डिफिकल्ट। वी यूज बेसिक स्ट्रेटजी लाइक वन इम्प्लीमेंटेशन गाय, वन आइडिया गाय, थर्ड गाय, वी कंफ्यूज व्हाट टू हेल्प। नहीं भाई ऐसा तो नहीं होता जनरली, मतलब मेरे को तो ऐसा लगता है कि समझाने में ही बहुत आइडिया लॉस हो जाएगा, उससे अच्छा तो मैं खुद ही कोड कर दूं। अगर मेरे को आइडिया क्लियर चमक गया है तो मैं प्रेफर करता हूँ मैं खुद ही कोड करूँ आइडियली, क्योंकि वो बात करने में मतलब समझाने जाने में और उसमें करने में बहुत टाइम चला जाएगा, उससे अच्छा मैं वो एक क्वेश्चन पढ़ लेगा मैं कोड कर दूंगा और फिर वो नेक्स्ट क्वेश्चन कोड करेगा, दैट इज वॉट वर्क फॉर अस। बट हाँ इफ दिस अपना स्ट्रेटजी खुद फिगर आउट करो, लाइक इट दिस इज माइट, दिस माइट बी समथिंग बेटर फॉर योर टीम, तो कर सकते हो, दिस इज समथिंग दैट कैन बी। Which region should I register for? This is my last time. अमृतापुरी तो यार ऑफ कोर्स करो ही, बिकॉज अमृतापुरी में ज्यादा सीट्स होती हैं और थोड़ा बेटर चांस होता है. और उसके अलावा कौन सा कर रहे हो वो यार तुम खुद देखो, तो मैं क्या बताऊँ तुम्हें. मैं जैसे मैं अपने टाइम पे हम लोगों ने लाइक सोचा था कि अमृतापुरी अब नहीं करेंगे क्योंकि उस पे क्या है कि बहुत एडहॉक क्वेश्चन आता है, ठीक है। देन व्हाट व्हाट आई हैव रियलाइज्ड इज कि कानपुर एंड इनमें लाइक एडहॉक कम आता है बिकॉज देर इज अ लॉट ऑफ लाइक जो कानपुर रीजन होता है जैसे उसमें बांग्लादेशी शेटर लोग सेट करते हैं, तो दे आर रियली गुड ऑन एल्गो डीएस वाला पार्ट, तो आई नो कि उस पे जो डिसाइडेड क्वेश्चन होंगे वो एल्गो डीएस में ही रहेंगे एकदम अच्छे। और हमारे टाइम पे ऐसा ही हुआ था एक्चुअली, तो दैट इज वेयर लाइक इट वर्क फॉर अस। तो मुझे ऐसा लगता है कि बाकी दो रीजन थोड़े ज्यादा एल्गोरिथमिक होते हैं इन द सेंस सेटर वाइज, बट अगेन अभी चीजें चेंज भी हो गई है तो आई वुड नॉट बी एबल टू टेल यू नाउ कि कौन सेटर है क्या हो रहा है। बट देन मुझे ऐसा लगता है अमृतापुरी ऑलवेज गोज फॉर सम फॉरेन सेटर्स और वो लोग आके कुछ कुछ कंस्ट्रक्टिव एडहॉक सेट कर देते हैं, तो समटाइम्स बिकम्स डिफिकल्ट फॉर इंडियन कोडर्स। हाँ अमृतापुरी में होता है थोड़ा कंस्ट्रक्टिव. अच्छा हाँ बट देन अगेन मतलब एज ए सेफ वाइज तुम्हें ऑप्शन रखने के लिए तो ममता पर ही करना चाहिए, मतलब
हमने उसमें मैसअप कर दिया था, हमसे मतलब एक हार्ड क्वेश्चन हो गया था, एक कुछ फ्लो वगैरह का एल्गोरिथम वाला क्वेश्चन हो गया था, और उसके ऊपर वाला नहीं हुआ, पता नहीं मतलब हम लोग को उस टाइम पे नहीं हो रहा था, हमने कुछ कोड में मिस्टेक कर रखा था बेसिकली, या कुछ तो भी लॉजिक गलत था, आई डोंट अच्छा रिमेंबर नाउ। तो हमारा उस पर थोड़ा रैंक ठीक नहीं आया था, कुछ 30 वगैरह आ गया था, बट देन फिर कानपुर वगैरह अच्छा हो गया तो फिर मैं क्वालिफाइड था। आई एम आपने जो प्लानिंग बोला टू उस आप आपके बोलने से एक बंदा इन्फ्लुएंस हो गया थोड़ा, उसने बोला चेन्नई वाला कैंसल होगा क्या अभी? नहीं, ऐसा नहीं, मतलब अगर उन्होंने नाम दिया तो कैंसिल नहीं होगा, डोंट वरी, ऐसे नहीं होगा, मैंने आज तक कभी कैंसिल होते हुए नहीं देखा है, बट देन मतलब नया रीजन है तो इट माइट बी डिफिकल्ट फॉर देम टू ऑर्गेनाइज प्रॉपरली, बट करा लेंगे यार, मतलब आई थिंक दे गेट अ फेयरली गुड अमाउंट ऑफ सपोर्ट फ्रॉम बेलर, जो आईसीपीसी का जो ऑरिजिनल साइट है, दे डू हेल्प देम ऑन एवरीथिंग, एंड आई थिंक कोड ड्रिल्स पे मतलब कोड ड्रिल्स इज अ फेयरली मतलब स्टैंडर्ड साइट, आई थिंक बालाजी गणपति इज लाइक फेयरली वेल नोन इन दिस रियल्म, एंड उनका साइट मतलब सिंस ही इज मेंटेनिंग दैट तो ही नोज एवरीथिंग ऑन दैट, ठीक है। तो प्लस कोड शेप की पुरानी टीम में से भी कुछ कुछ मेंबर्स उस टीम में हैं, मुझे मतलब मैं उनको जानता हूँ, जानता हूँ, तो दे आर फेयरली गुड गाइस, एंड अगर कोडल्स पर हो रहा है तो आई थिंक इट विल बी अ वेरी स्टैंडर्ड गुड कॉन्टेस्ट, तुम्हें उस पर नहीं सोचना है, आई डोंट नो वेयर इट विल हैपन इफ नॉट ओवर देयर इन इंडिया, तो बाकी सारे साइट इज मोस्टली कमर्शियल पर्पसेस पे है, तो आई थिंक उन पर नहीं कराते वो लोग, कोडल्स इज ओनली वन दैट जनरली सपोर्ट्स अमृतापुरी एंड माइट बी वन फॉर अदर्स टू, बट अभी वो डिक्लेयर नहीं हुआ है तो देखते कहाँ होता है। देर इज अ लाइक जैसे कानपुर वाला रीजन हैपेंस ऑन अ लाइक कोड मार्शल विच इज आई थिंक मोस्टली यूज इन बांग्लादेश, तो उस पे होता है, तो मेरे टाइम होता था, अब चेंज नहीं हो गया। हमारे टाइम तो कोड ड्रिल्स पे ही हो रहा है। ओके गॉट इट, हमारे टाइम पे इट हैपेंड, मतलब जो ये सॉरी नॉट कानपुर, दिस वाज इन कोलकाता, जो एसी कोलकाता में जो हमारा एक एशिया वेस्ट फाइनल्स हुआ था, दैट हैपेंड ऑन कोड मार्शल अच्छा विच इज बेसिकली लाइक बांग्लादेशी साइट, मतलब उसमें बहुत सारे उधर के क्वेश्चंस रहते थे, सेटर्स भी वहीं के थे, अच्छा तो दैट इज हाउ इट वर्क, मतलब आई ऑलवेज प्रेफर दोस काइंड ऑफ सेटअप्स की तुम अच्छे अच्छे हार्ड हार्ड चीजें एल्गोरिथमिक पूछो, मैंने उस लेवल मैंने उस डोमेन पे मैंने बहुत ज्यादा कवर कर रखा है कि अनवर्ड कुछ भी आइडिया हो तो शायद मुझे पता होगा आई मोस्ट प्रॉब्ली, तो दैट वे आई एम लाइक फेली मोर कॉन्फिडेंट कि शायद क्रैक हो जाए, तो आई वुड ऑलवेज अच्छा प्रेफर दैट वे मोर देन कंस्ट्रक्टिव, आई थिंक वो वाला रन मेरा बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है कंपेरेटिवली, कि कुछ भी रैंडम अगर टॉपिक पे कोई टेक्निक एग्जिस्ट करता शायद मुझे पता होगा इस टाइप का, अच्छा तो वो सब मैंने बैठ के 3 साल में मेहनत की यही सब काम किया है, कि रैंडम रैंडम ब्लॉग्स पढ़ो, ये करो वो करो, चाइनीज ब्लॉग्स पढ़ो, इट्स गुड टू रीड ऑल क्वेश्चंस और कीप सॉल्विंग बेस्ड ऑन ईसी आर्ट, क्या स्ट्रेटेजी रहता है, तुम क्या करते हो जसकिन बताओ। एक्चुअली हम पहले एक बार रीड कर लेते हैं, बट हमारा ये रहता है कि पहले अगर इजी बहुत इजी दिख जाए जो कि जल्दी से जल्दी इम्प्लीमेंट हो जाएगा तो हम डायरेक्टली कर देते हैं वो इजी, और उस कोई भी मीडियम क्वेश्चन जिसमें थोड़ा टाइम लगेगा कोड करने में वो उठाने से पहले हम एक बार सारे रीड कर लेते हैं कि सारे इजी वाले कवर हो जाए, और उसके बाद हम ये थोड़ा रैंकिंग्स भी देख लेते हैं किस टीम ने कौन सा सॉल्व किया, तो उससे पता आइडिया लग जाता है कि ये डुएबल क्वेश्चन है, तो थोड़ा ऐसे रहता है। बाकी इस पे हम ज्यादा डिस्कस 4 डे पे करने वाले हैं, इस पर एक सेशन होने वाला है तो उस पे हम अच्छे से ये सब डिस्कस करेंगे कि क्या स्ट्रेटेजी रहती है एज अ टीम। पहले मेरा भी ये मतलब ऑलमोस्ट सिमिलर ही है कि हम लोग तो 3 लोग ऐसे टॉप बॉटम मिडिल ऐसे करके रैंडम ऑर्डर में देखना स्टार्ट करते हैं, एंड देन थोड़ा 15 मिनट में तुम्हें लीडर बोर्ड पे दिख जाएगा क्या करना है अगला, तो उसका सोचने की जरूरत नहीं है, ठीक है, दैट विल बी प्रेटी मच इट। ये भी सही है कि हाँ ऑर्डर में नहीं होते क्वेश्चंस तो पढ़ने ही पड़ते हैं वो ही। हाँ यू कैन नॉट प्रेडिक्ट, अगर किसी ने 2 मिनट में क्वेश्चन सॉल्व किया तो मोस्ट प्रॉब्ली वो इजी है, लीडर बोर्ड पे अगर हाँ 2 मिनट में दिख गया है तो तुम भी एक एक जन तो कोई इस पे चले जाओ यार, हो सकता है वो सबसे केक वॉक वाला प्रॉब्लम है। इज इट गुड टू रीड ऑल, हाँ मैंने डिस्कस कर लिया भैया, अगर सब अपना अपना देख रहे क्वेश्चन देन कोई बोले कि इसको देख के इजी लग रहा है तो अपना क्वेश्चन छोड़कर उसका देखना सही नहीं, उसको करना तो भाई उसको इजी लग रहा है तो कर ले सॉल्व इजी लग रहा है तो दो अरे लोग क्यों जा रहे हो उस पर? भाई इजी है तो दोनों क्यों कर रहे हो उसको, इतना डिस्कस विस्कस नहीं भाई, बोलो कोड करो, मैं अपना पढ़ रहा हूँ, मैं भी एक और सॉल्व कर दूंगा क्या पता, ठीक अगर है। तुम्हें डाउट है तो करो डिस्कस कि हाँ हाँ लग रहा है कि मेरे को शायद थोड़ा डाउट लग रहा है तो रॉन्ग ना हो जाए तो एक बार डिस्कस कर लो, हाँ बट इजी में तो मत करो यार। हाँ मतलब सबसे इजी में तो नहीं लगना चाहिए ये चीज़ है, मतलब सबसे इजी अगर ये तुम्हें सबसे इजी लग रहा है तो शायद हो सकता है कोई और भी इजी एग्जिस्ट करता हो, क्या पता दूसरे वाले को वो मिल जाए, है ना, तो स्टार्ट में तो नहीं बाद में डिस्कस करो, 3 क्वेश्चन हो गया 2-3 क्वेश्चन हो गया उसके बाद डिस्कशन वाले थोड़ा हो सकता है कि यार इसमें मैं ये केस सोच रहा हूँ कि तुझे कोई और कोई एज दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है एंड स्टफ लाइक दैट। अभी हाँ एक चीज ये भी इम्पोर्टेंट होती है कम्युनिकेशन कितना अच्छा, तो लाइक इट्स बेटर कि कम्युनिकेशन पहले से इम्प्रूव करो तो बेटर रहेगा।
ये तो आई से वेरी ट्रू, मतलब कम्युनिकेशन इज द की, कि तुम समझा पाते हो नहीं, मतलब लॉजिक दूसरा तुम किसी को समझाया उसने उसके ऊपर बिल्ड करके कोड कर दिया, क्या इतना लेवल ऑफ हाँ कम्युनिकेशन है कि नहीं तुम लोग के टीम में? एक्चुअली एक बार हुआ था हमारे साथ अमृतापुरी प्रीलिम में अभी इसी साल हुआ था कि एक क्वेश्चन में था कि मेरे को मतलब हम दोनों, मेरा सीनियर था और मैं सॉल्व कर रहे थे क्वेश्चन, तो उन्होंने कुछ और आइडिया सोचा, बट उन्होंने जो आइडिया सोचा उससे मेरे को कंस्ट्रक्टिव का ही था, उन्होंने थोड़ा कोई और आइडिया सोचा, मेरे को उससे मेन आइडिया आ गया क्वेश्चन का। तो लाइक दैट इज रियली इम्पोर्टेंट कि अगर मुश्किल क्वेश्चन है, दो लोग भी साथ में बैठ के सॉल्व कर रहे हो ना, तो एक्चुअली बहुत इफेक्टिव हो जाता है अगर दो लोग सॉल्व कर रहे हो कोई मुश्किल क्वेश्चन, क्योंकि करेक्ट, किसी को कुछ आता है किसी को कुछ आता है, तो आइडियाज मर्ज हो गए, कई बार बहुत ही बेटर आइडियाज बन जाते हैं। कंस्ट्रक्टर में खासकर ये बहुत ज्यादा ट्रू है कि मतलब तुम्हें सोचना है कि ऑब्जर्वेशंस क्या क्या लिस्ट हो रहे, तुम्हें उसके ऑब्जर्वेशन से कुछ बिल्डअप मिल गया कि अच्छा हाँ ये शिट ऐसा है। बट मुझे एक चीज और लगता है कि यार मतलब सीधा को तुम्हें दिखा कुछ इजी तो सीधा उसको पकड़ के ऐसे नहीं बोलना चाहिए कि भाई देख देख मेरे को ये सॉल्यूशन दिख रहा है, लेट हिम थिंक इंडिविजुअली फॉर सम टाइम ऑल्सो। मतलब जैसे मतलब भाई मैंने ये क्वेश्चन सोचा है, तू पहले पढ़ एक बार, सोच ले थोड़ी देर, फिर हम लोग डिस्कस करते हैं, दैट इज ऑल्सो अ गुड स्ट्रैटेजी। क्योंकि उससे क्या होता है कि कभी कभी इंडिपेंडेंट थॉट्स भी आने इंपॉर्टेंट होते हैं, नहीं तो तुमने हाँ अगर बता दिया तो फिर उसको भी वही दिमाग में आ रहा होता है कि हाँ यही होगा यही होगा, जबकि इंडिपेंडेंट क्या पता कुछ अच्छा चमक जाए, दैट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट एट टाइम्स। दैट्स ट्रू। हाँ मतलब होता है मेरे साथ भी होता है, अगर मेरे को प्रॉब्लम के साथ साथ पहले ही बताने लग जाए, मैंने कहा भाई, एक तो मेरे दिमाग में वो जाता नहीं जब तक क्वेश्चन ढंग से पढ़ा नहीं है, मैंने कहा मेरे को कुछ समझ नहीं आ रहा भाई, प्लीज पढ़ने से पढ़ पहले ले मैं खुद देख लूँ एक बार, शांति दे थोड़ा स्पेस दे मेरे को। सही करेक्ट, यही होता है, यही चाहिए होता है मेरे ख्याल से। ठीक है साउंड्स गुड, आई थिंक हमने काफी सारी चीजें कवर कर ली है। सो जैसे अभी हम लोग थोड़ा सा प्लान कर रहे हैं, सो व्हाट डू यू वांट, थोड़ा एक प्रैक्टिस कॉन्टेस्ट वगैरह तुम लोगों को करना है, व्हाट डू यू ऑल वांट टू सी इन द बूट कैंप? सो ऑब्वियसली थिंग्स आर प्लान, आई टेल यू व्हाट द प्लानिंग इज, बट लाइक डू यू वॉन्ट टू प्रैक्टिस लर्न सम टॉपिक, क्या कैसे करे करना है, या फिर सिर्फ यू वॉन्ट टू गेट नॉलेज एंड स्टफ, कैसे क्या रखना है, वट डू यू वॉन्ट टू डू? हम लोगों ने कुछ चीजें प्लान की है, जैसे प्रैक्टिस करना है। ओके सो वट आई विल डू, मतलब वट लाइक जैसे वी हैव थॉट इज दैट वील हैव टुमारो देर विल बी दिस, कल जैसे सोच रहा हूँ कि आई विल टेक अ सेशन वेर आई विल लर्न अ न्यू टॉपिक फ्रॉम जीरो टू उसका वर्ल्ड फाइनेंस लेवल का क्वेश्चन। ठीक है, इन एक ही दिन में तो मैं वर्ल्ड फाइनेंस क्वेश्चन भी सॉल्व करा दूंगा उसी टॉपिक के, प्लस थोड़े बहुत टॉपिक्स का और दिखा दूंगा कि वो कहाँ कहाँ आ चुका है। ठीक है, दिस वाज एक्चुअली अ टॉपिक दैट आई प्रिपेयर्ड वीडियो फर्स्ट इन एल्गोजेनिथ, और वो सेम क्वेश्चन मेरे वर्ल्ड फाइनेंस में आ गया। इट वॉज लाइक क्रेजी कि मतलब मैं नीतीश मुझे वो बोलता है भाई देखिए कुछ शायद तूने बना रखा है, मतलब हाँ ये हाँ एपी वाला करेक्ट, तुम्हें पता है, जिनको पता है उनको पता है। ठीक है, तो मैंने ये एपी ऑन प्रीफिक्स मतलब ये कैसे पता लग गया, तो मैं बोला कि यार ये तो मैंने ही बना रखा है प्लेटफॉर्म पे वीडियो, तो दैट इज समथिंग दैट वर्क। आई थिंक आई विल टेल यू द रिसोर्सेस एंड स्टाफ, और भी चीजें बताऊंगा, बट देन टुमारो व्हाट विल डू इज विल लर्न वन वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक, मतलब तुम्हें पढ़ के मजा आ जाएगा, एंड उस पे थोड़ा बेस करके प्लस कुछ और मिक्स्ड क्वेश्चंस विल हैव अ कॉन्टेस्ट ऑन द लास्ट डे, ताकि तुम लोग का प्रैक्टिस भी हो जाए इन दिस। ओके, टुमारो ऑल्सो 6 PM, यस टुमारो विल ऑल्सो हैव द सेशन एट 6 PM, देन वी विल हैव संडे एज गैप, राइट जसकरण? सो देन जसकरण विल टेक द थर्ड सेशन वेयर विल टॉक अबाउट जो क्वेश्चन प्रीवियस ईयर एनालिसिस, वेयर इन वट हैड हैपेंड इन दोज ईयर्स, क्या क्वेश्चन आया था, लाइक जस्ट गोइंग थ्रू क्वेश्चन, क्या टॉपिक थे एंड ऑल दीज थिंग्स, वट एवर यू गाइज आस्क डिपेंडिंग ऑन दैट। नॉट ऑल मेंबर्स आर इन स्लैक, सो आई थिंक वट यू विल गेट, यू कैन गेट अस इन्वाइट लिंक फ्रॉम उमंग, आई विल आस्क उमंग टू पोस्ट द इन्वाइट लिंक, तो अपने अपने टीममेट्स को भेज दो, लाइक ऐसे बहुत क्लोज नहीं है, बट वी वॉन्टेड टू कीप इट टू फोक्स हु आर सीरियस फॉर ICTC, तो इसलिए थोड़ा सा हमने रेस्ट्रिक्ट करा है, बट देन इट्स मोस्टली ओपन टू एवरी वन ओनली। तो अगर तुम्हें लगता है कि तुम्हारे टीममेट नहीं है तो उसको वो इनवाइट लिंक भेज दो, ही विल बी एबल टू ज्वाइन द स्लैक लिंक। ऐसा मतलब हमें कुछ रिस्ट्रिक्ट नहीं करना था, बस इट्स ओनली जस्ट कि ये सेशन थोड़े फोकस्ड हो, इज वाई वी केप्ट इट अ लिटिल क्लोज देन लाइक इनवाइटिंग एवरीवन। ठीक है, क्योंकि फिर वो भी आने लगता है कि भैया C++ कहाँ से सीखे ये सब, मतलब एकदम ही मतलब ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि जो ICBC रिलेवेंट ना हो। ठीक है, तो मुझे थोड़ा सा रेस्ट्रिक्ट रखना था, बिकॉज लाइक व्हेन यू आर प्रिपेयरिंग फॉर ICBC आई वुड अज्यूम कि तुम्हें बिगिनर एकदम ही बिगिनर वाले चीज मतलब जीरो से तुम मैं बिल्ड करना ICBC के लिए बहुत डिफिकल्ट है, यू शुड नो सम प्रोग्रामिंग बिफोर हैंड थोड़ा सा, तो दैट वाज द रीजन फॉर अ लिटिल बिट ऑफ सिलेक्शन, प्लस जूम का लिमिट कुछ हिट जो हिट नहीं किया, बट ठीक है भैया ये स्लैक पर नहीं है, इसका टीममेट है स्लैक पर। अच्छा ठीक है, हाँ ठीक है, सो आई लाइक स्लैक पे विल एड अ लिंक जिसको तुम अपने टीममेट को शेयर कर दोगे तो वो भी उस पर क्लिक करेगा, तो ही विल ज्वाइन द स्लैक, एंड कोई और ज्वाइन कर ले तो वी डोंट हैव एनी इशू एज सच, बट वही है कि लाइक इनवाइटिंग एवरीबडी ऑन मील्स इज वेरी डिफिकल्ट, तो विल सेंड दैट। वैसे भी राइट रिकॉर्डिंग तो जाने वाली यूट्यूब पे, तो राइट जिसको भी देखनी हो देख सकता है। राइट
ठीक है, आई थिंक दैट विल बी इट फॉर देन टुडे. वी आर ऑलरेडी एट द 7:30 मार्क, सो विल स्टॉप द रिकॉर्डिंग ओवर हियर. फोर्थ बट एंड फिफ्थ डे का। अच्छा हाँ, 4th एंड 5th डे बता दो प्लान्स. हाँ, तो 4 डे पर हम प्लान कर रहे हैं कि एक परफॉर्मेंस एनहैंसिंग सेशन रख लें, कि ये सब डिस्कस करेंगे कि टीम एज अ टीम कैसे वर्क करना है, टीम कोऑर्डिनेशन कैसे चलनी चाहिए, किस तरह से क्वेश्चंस डिवाइड करने, और वही जैसे हमने थोड़ा बहुत अभी आपको बता दिया जैसे कि इजी पहले पहले कर दो, ये सब हम डिस्कस करने वाले हैं। फिर रैंकिंग्स देखना और मेनली ये चीजें, एंड इसके अलावा लाइक बुकलेट्स में, लाइक जो चीट शीट आप कह रहे हो, तो बुकलेट कैसे प्रिपेयर करनी है, या लाइक क्या एग्जाम्पल्स है बुकलेट प्रिपेयर करने के, और प्रैक्टिसिंग कैसे करनी है, तो ये सब हम डिस्कस करने वाले हैं 4th डे पे। तो मोस्ट प्रोबेबली मैं और विवेक साथ मिलकर एक सेशन करने वाले हैं, एंड जो 5th डे है उस पर आपके लिए एक मॉक टेस्ट रेडी करेंगे हम, आईसीपीसी मॉक कॉन्टेस्ट, प्रीलिम्स टाइप का होगा, उसमें आई गेस 7 to 8 प्रॉब्लम्स, अभी डिसाइड नहीं हुआ नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स का, बट एक कॉन्टेस्ट होगा, उसके बाद विवेक सॉल्यूशंस डिस्कस करने वाले हैं। हाँ, मैं तुम लोग को एक बार लाइक मेन आइडियाज बता दूंगा, एंड फिर तुम लोग उसे वापस वोट करना, उसके बाद सॉल्व करने हैं. ठीक है, प्रॉब्लम्स एंड कॉन्टेस्ट ट्राई करना ज्यादा हो सके. आई गेस प्रॉब्लम्स एंड कॉन्टेस्ट कॉन्टेस्ट मतलब आई थिंक देर इज ऑलरेडी अ लॉट ऑफ वर्चुअल कॉन्टेस्ट अवेलेबल. ये कॉन्टेस्ट इसलिए हम लोग कर रहे हैं ताकि तुम्हें थोड़ा सा मतलब ऐसे गाइडेड मिल जाए कि सोल्यूशन के साथ ये कैसे सोचते हैं एंड स्टफ लाइक दैट. वो चीज़ें तुम्हें एक बार मिल जाए. प्लस आई डोंट थिंक कि आज की दुनिया में कॉन्टेस्ट है कोई मतलब ऐसे लाइक स्केयर्सिटी है. यू ऑलवेज हैव कॉन्टेस्ट रनिंग इन सम प्लेटफॉर्म अगर तुम सही में ढूंढ के करो तो. तो कॉन्टेस्ट की कमी नहीं है, बस प्रैक्टिस थोड़ा मोटिवेशन चाहिए अच्छे से. वो चीजें रखो तो आई थिंक यू विल बी डूइंग फेयरली वेल. राइट, विद दैट आई थिंक वी हैव डिस्कस द शेड्यूल. तुम्हें एक लाइक प्रॉपर इनवाइट वगैरह चीजें मिल जाएगी ग्रुप पे, स्लैक पे. अगर ज्वाइन नहीं हुए तो हो जाना, एंड विल कीप द रिकॉर्डिंग एटलीस्ट टिल दिस.